Welcome to this discussion of Civil Services Examination Paper 2021 mains. This paper was held on 16th January. In fact, I had a discussion on the same day, but we have not loaded that discussion because I was trying to do this discussion before my students so that they can feel confidence. So yesterday, 7th February, was my birthday also. Good day, weather is good, and classes have started in Delhi. So when yesterday many of you joined, I invited you to come to the class for discussion. Few of the students who have been the students of over this batch of paper 2. When this batch started? 6th September for paper? Paper 2. When the batch started for paper 2? I'm interested in paper 2. 6th December. Paper is the paper 2 is started from 6th December. What was the deadline? 10th February. Correct? Well in advance. Well in advance. Whatever I have taught, section A is complete. I have covered quantum mechanics in 22 classes. Atomic and molecular physics I have taken in 10 classes. After the end of 28 classes, I have covered whatever was written into the syllabus. Correct? So test is that if the classes have been done in a proper manner, then you must be in a position to answer all the questions asked in 2021 paper from the section A. Section A in civil services examination is just of quantum mechanics and atomic and molecular physics. Our strategy and advice has been that the people who get excellent marks, outstanding marks in this exam, are those students who happen to solve 3 questions from section A, 3 sections, and 2 questions from section B. So 3 sections in question A means 1 question is compulsory, and remaining 2 questions out of 3. Good? Remaining 2 questions out of 3. Question number 1 is compulsory, you do not have much choice, either you know them or you do not know them. But if you have done everything from the syllabus, then you must be in a position to answer all the questions, all the 4 questions you must know. So how to select 2 questions out of remaining 3? What should be the strategy? How to select 2 questions out of remaining 3? Now out of these 3 questions, you assess the questions in your mind where you do not know the maximum. The questions in which you do not have maximum information or you feel that you will not be in a position to solve that question, omit that. So now, let us give a cursory glance to questions of section A. There are 4 questions. This is question number 4. I am reading from question number 4. Question number 4, there is 3 parts in question number 4. Dekhne se malum padega, there are how many parts? 3 parts. First part is 15 marks. B part is also 15 marks. Then definitely last part has to be of the 20 marks. Good. So last part kya hai? Theory lag rahi hai. Describe normal and anomalous Zeeman effect. Explain how it lifts the degeneracy in hydrogen atom. I hope everybody, if you have done the theory part, you know, and how it will be applied in case of hydrogen atom. Then this, so C part, you know. What is B part? Calculate the probability of finding a simple harmonic oscillator within the classical limits if the oscillator is in normal itself. Normal state means it is in ground state. Normal state means ground state, because the ground state is the most probable state of any system or particle. So ground state wave function, you know, you can write. So that it oscillator in its normal state, then the probability of finding the particle outside the classical limits is approximately 16%. I have done into the class. Question has been done into the class. C part has been done into the class. So I hope you must feel confident that you will be in a position to do that B part. Now come to A part. A particle of rest mass m naught has a energy k, so that its de Broglie wavelength is given by this. Good. If you can solve this A part, then I hope the whole question is theoretical. Yes. A part mein kya hota? What is lambda? H by P? Yes. HC by PC hoti hai. Yes. HC by PC. So agar relativistic hai, to PC ko kaise likh sakte ho? E square minus m naught c square whole square. तो हो गया E माइनस एम नॉट सी स्क्वायर विद इट काइनेटिक एनर्जी, एंड दूसरा हो गया E प्लस एम नॉट सी स्क्वायर.
ई क्या है, के प्लस एम नॉट सी स्क्वायर, तो हो गया दूसरा वाला, हो गया के प्लस टू एम नॉट सी स्क्वायर, ओके लिख गया सामने, देख पार्ट हो सकता है, ये डेरिवेशन तो झट से हो गया। हेंस कैलकुलेट द वेवलेंथ ऑफ एन इलेक्ट्रॉन ऑफ एनर्जी 2 MeV, 2 MeV के देखने के साथ ही लगना चाहिए रिलेटिविस्टिक है। तो यहाँ पर SC की वैल्यू कितनी बताई थी आपको, 1240 EV NM होती है, EV और NM, तो K की वैल्यू MeV में डाल दो, एम नॉट सी स्क्वायर MeV में आपको मालूम है, तो आप इसका वैल्यू इजिली मुंह जवानी कैलकुलेट कर सकते हैं, मैंने कैलकुलेट कर रखा है। ये पार्ट भी हो गया, अब उसके साथ एक टेल लगा हुआ है जो 5 नंबर का है, टेल है 5 नंबर का। व्हाट विल बी व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ लैम्डा इफ के इज वेरी वेरी लेस देन एम नॉट सी स्क्वायर, अगर के एम नॉट सी स्क्वायर से बहुत कम है तो क्या होगा बताओ, के अगर बहुत छोटा है एम नॉट सी स्क्वायर से तो देखो क्या हो जाएगा, ठीक है करके देखो इसको, अगर मतलब नॉन रिलेटिविस्टिक केस हो जाएगा मोटे तौर पे, आपका करना कुछ भी है आंसर तो एक ही समझ, लॉजिकली तो आना वही चाहिए ना, ये रिलेटिविस्टिक है, ये रिलेटिविस्टिक है, और ये जब हो जाएगा जब के रेस्ट मास एनर्जी से बहुत कम होगा नॉन रिलेटिविस्टिक हो जाएगा हमेशा, नॉन रिलेटिविस्टिक में क्या आना चाहिए, HC/MV आना चाहिए यार, एम नॉट वी, क्योंकि एम और एम नॉट दोनों नॉन रिलेटिविस्टिक में सेम ही होते हैं, तो इसका आंसर HC/MC होना चाहिए, यही होना चाहिए ना, तो करके देख लो यार उसको, के को के प्लस 2 M0C², या के बहुत छोटा है अगर एम नॉट सी स्क्वायर तो एलिमिनेट कर दो इसको, और के को यहाँ क्या लिखो, क्या आपको के को वैसे लिख लो ई से, ये क्या था हमारा M-M0C² होता है, आप MeV का जनरल नहीं है, आप MeV का तो पर्टिकुलर केस है, आप K को क्या लिखो M-M0C² लिखो, M-M0C² लिखो, अपने आप रिड्यूस हो जाएगा, K को M-M0C² लिखो, यहाँ पर M-M0C² लिखो, तो क्या हो जाएगा ये K प्लस, इसको M-M0C² लिखो इसको, तो M+M0C² हो जाएगा, फिर से M को लगाओ, करो देखो अपने आप हो जाएगा, करो आप अभी इसको तो पर्टिकुलर केस है ना, वैसे कर सकते, कह सकते हो, नहीं नहीं एक इस केस में कह सकते हो के इज एम नॉट सी इसको नॉन रिलेटिविस्टिक है, नहीं वैसे भी डायरेक्ट क्यों, हम बेसिक से कर सकते हैं ना, काइनेटिक एनर्जी क्या है M-M0C² है, तो यहाँ M-M0C² के अप्रोक्सीमेट करो तो भी आप M-V² हो जाएगी, हो जब M-M0C² वी इज वेरी वेरी लेस देन सी जाओगे, वी इज वेरी वेरी लेस देन सी जाओगे तो M-M0C² किस में रिड्यूस हो जाएगा, आप M-V² में रिड्यूस हो जाएगा, और ये वाला अपना हो गया M+M0C², उसमें भी हमको वही लिख दो, तो हो कट के वही आ जाएगा H/MV आ जाएगा, H/MV करेक्ट, यही होना चाहिए था लॉजिकली, देखो क्वेश्चन आंसर हो गया, तीनों पार्ट कोई कठिन है, तीनों पार्ट 30-35 मिनट में आराम से रखे जा सकते हैं, क्योंकि सब तो रटे रटाए पार्ट्स हैं आपको, स्टैंडर्ड क्वेश्चन नंबर 4 तो एकदम हो गया, किस कोई भी कर सकता है, ठीक है जी आगे जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 तो एक तो मैंने क्वेश्चन 4 कर लिया है, अगर इससे आप कोई बेटर अब पूरा क्वेश्चन आता है, थोड़ी होशियारी से मैंने पूरा क्वेश्चन 4 कंप्लीट कर दिया, अगर अब मैं नीट एंड क्लीन लिख दूंगा इसमें तो मुझे 32 मार्क्स तक आ जाएगा, इसमें 35 तक आ सकता है, क्योंकि मुझे सारे पार्ट टेल भी आती है इसकी, लेकिन केयरफुली पढ़ना कि तीन पार्ट्स हैं इसमें, पहले तो डेरिवेशन करना 5 नंबर का है, 5 मार्क्स का उसमें 2 MeV पे कैलकुलेशन करना है, जो भी आंसर होगा 2 MeV पे जो भी आंसर आएगा 0.5062 × 10^-12 आता है मेरा, 0.5062 × 10^-13 आता है, 0.5062 × 10^-12 meters, ये 2 MeV पर आता है, मैं न्यूमेरिकल आंसर चेक करूंगा, अगर न्यूमेरिकल आंसर मैच करता है तो मैं आपको 5 में से 3, 3.5 दे दूंगा, डेरिवेशन सबका सही होगा, सबको थ्योरी कैसे लिखी गई है 3 नंबर से लेकर 3.5 तक दूंगा, सब कुछ लिखा है λ is H/P और सारा लिखा है वेव पार्टिकल ड्यूअलिटी एंड ऑल दैट थिंग, आई कैन गिव यू 3.5 और आखिरी पार्ट में मैं संदेह 3.5 ही दूंगा, 3.5 to 4 दूंगा, जिसने भी पूरा लॉजिकली सही कैलकुलेट करके पूरा दिखाएगा मुझे, आपका सही डेरिवेशन नहीं है, सही डेरिवेशन मैं समझूंगा कि के को क्या लिखना पड़ेगा M-M0C² लिखना पड़ेगा, वो नॉन रिलेटिविस्टिक है, क्योंकि 1/2 MeV² क्या है वो रिड्यूस होता है,
आप एम बी स्क्वायर में अपने आप को रिड्यूस हो जाएगा व्हेन वी इज वेरी वेरी लेस देन सी नॉन रिलेटिविस्टिक है सर। तो अगर आप वैसा भी करो तब भी तीन नंबर देता आपको। तो तीनों पार्ट हो गए, फोर क्वेश्चन तो हो गया। अब क्वेश्चन थ्री में देखते हैं। देखो क्वेश्चन थ्री ए, इन ऑब्जर्विंग द रमन स्पेक्ट्रम आप ए सैंपल यूजिंग दिस लाइन एज एन एक्साइटिंग लाइन वन गेट्स स्टोक्स लाइन सेट दिस। सबसे पहले इसको क्या करेंगे, वेव नंबर में कन्वर्ट करेंगे। मीटर इनवर्स में पूछ रहा है तो 10^10 डिवाइडेड बाई 3637 कर देंगे, मीटर इनवर्स में आ जाएगा। ओमेगा आई आ गया, ओमेगा रमन आ गया, दोनों को सब्सट्रैक्ट कर लें क्या आ जाएगा, रमन शिफ्ट आ जाएगी। ओमेगा आई से ओमेगा स्टोक्स घटा लेंगे क्या आ जाएगा मेरा, रमन शिफ्ट आ गया। रमन शिफ्ट इज द करेक्टर बोलेंगे, रमन शिफ्ट इज द करेक्टरिस्टिक ऑफ द सैंपल। गुड, बस खत्म हो गई। रमन शिफ्ट निकाल दिया मीटर इनवर्स में। कंप्यूट द वेवलेंथ इन एंगस्ट्रॉम फॉर द कॉरेस्पॉन्डिंग स्ट्रोक्स एंड एंटीज, ये प्रॉब्लम है। रमन शिफ्ट निकाला वहां पर, उससे कंप्यूट द वेवलेंथ इन कॉरेस्पॉन्डिंग स्ट्रोक्स इफ द एक्साइटिंग लाइन इज 6465। अब नाउ यू हैव टू गेट फॉर दिस एक्साइटिंग लाइन यू हैव टू गेट द ओमेगा आई वन सेकंड, वही 10^10 करके, और फिर उसमें जो रमन शिफ्ट आई है उसको एक बार घटा लेंगे, घटा लेंगे तो स्ट्रोक्स आ जाएगा और एड कर देंगे तो एंटी स्ट्रोक्स आ जाएगा। यही लिखना है बस, डायग्राम बना देना है, न्यूमेरिकल सही होना चाहिए। अगर आपने 10 क्वेश्चन की प्रैक्टिस करी हुई है तो न्यूमेरिकल आपका सही हो जाएगा। मीटर इनवर्स में पूछा हुआ है तो मीटर इनवर्स ही लिखना है, सेंटीमीटर इनवर्स में नहीं लिखना है, सेंटीमीटर इनवर्स में नहीं लिखना है, मीटर इनवर्स से पूछा हुआ है, यू हैव टू आस्क इन आंसर इन मीटर इनवर्स। गुड, एडिशनल इन डायग्राम बना देंगे स्टोक्स लाइन्स का और एंटी स्टोक्स लाइन्स का ओमेगा आई के साथ, ओमेगा आई माइनस डेल्टा ओमेगा, ओमेगा आई प्लस डेल्टा ओमेगा, एंड इट इज ड्यू टू इन इलास्टिक स्कैटरिंग ऑफ द कोलिजन ऑफ मॉलिक्यूल इन द ग्राउंड स्टेट विद द फोटॉन एंड एक्साइटेड स्टेट फॉर एंटी स्टोक्स लाइन, ये सब लिख देंगे। टेम्परेचर का इफेक्ट लिख देंगे हम आपको, कितने का है, 20 का है, और डायग्राम फाइग्राम बना के थोड़ा अच्छा लिख देंगे आपको। हम आपको न्यूमेरिकल चेक कर लीजिए, आई विल गिव यू 12-13 मार्क्स, आई होप इट शुड बी करेक्ट। मुँह से बोलना इतना सरल है लेकिन इस क्लास में भी आधे का गलती ही होगा, आधा का न्यूमेरिकल आंसर गलत ही होगा, समझ रहे हैं जी। प्रॉब्लम कहाँ है, कैलकुलेशन में जी, हमने सारी कैलकुलेशन करके बैठा हुआ हूँ, मैं सारी कैलकुलेशन में यहाँ पर करके बैठा हुआ हूँ। तो भैंस के आगे बीन बजाए, जब मैंने पेपर्स दिया था तो इसका मतलब क्या क्या एक्सपेक्टेशन था मेरा, कि आपने उसको कैलकुलेट करके देखना चाहिए था। जब आप कैलकुलेट ही नहीं किए हैं तो चेक करने का क्या मतलब है जी, कितना ओमेगा आया कितना वो आया। गुड, हो सकता है कर सकते हैं आराम से, बी पार्ट में जाइए जी। एक्सप्लेन स्पिन ऑर्बिट कपलिंग, व्हाट इज स्पिन ऑर्बिट कपलिंग, व्हाट इज स्पिन ऑर्बिट कपलिंग, इट इज ए फाइन स्ट्रक्चर डबलिंग, इट इज एन इंटरेक्शन ऑफ स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट विद द इंटरनल फील्ड क्रिएटेड ड्यू टू ऑर्बिटल मोशन ऑफ एन इलेक्ट्रॉन, इट लिफ्ट्स द डीजनरेसिया एनर्जी लेवल ऑफ द ऑर्डर ऑफ 10^-5 ईवी लिख देंगे। डिस्कस द स्प्लिटिंग स्पेक्ट्रल लाइन ऑफ एच एटम ड्यू टू स्पिन ऑर्बिट कपलिंग, आप उसमें एच अल्फा लाइन का एग्जांपल देके हाइड्रोजन एटम का दिखा सकते हैं। दोनों चीज़ें स्पिन ऑर्बिट कपलिंग एंड रिलेटिविस्टिक करेक्शन करके जो 5.84 अपॉन एन क्यूब शिफ्ट फ्रॉम द बोर्स लेवल, पूरा डेरिवेशन किया कि नहीं किया जी, पूरा डिस्कस कर सकते हैं 15 लाइन नंबर का है। इलस्ट्रेशन भी करना है, दो पेज टेस्ट सीरीज में हर बार क्वेश्चन देते हैं, दो पेज में लिखना होता है टोटल मैक्सिमम। बी पार्ट भी हो जाएगा जी, किया हुआ है ना जी। सी पार्ट देखिए जी, सी पार्ट, अब सी अगर कर सकते हैं तो आप पूरा क्वेश्चन कर सकते हैं, 20+15 हो गया जी, ठीक है जी। इसका मतलब आपको पूरा, अगर सी पार्ट आता तो आपको पूरा आता है। एज्यूमिंग एलएस कपलिंग, N1 इज 8, L1 इज 4, S1 इज हाफ, N2 इज 7, L2 इज दिस, फाइंड द वैल्यू ऑफ LN हेंस ऑफ जे एलएस कपलिंग। एलएस कपलिंग के टर्म्स लिखते हैं, नॉन इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन्स हैं, कोई फाइट ही नहीं है जी, नॉन इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन्स हैं। पहले स्पिन स्पिन इंटरेक्शन कर दीजिए, उसमें भी स्पिन आप है, इसमें भी स्पिन आप है। एस इज कैपिटल, एस इज S1+S2 वेक्टर, S1-S2 to S1+S2 0-1 हो जाएगी आपको। हायर यस, लोअर एनर्जी, लोअर यस, हायर एनर्जी, यस इज इक्वल टू 0। अब उसके बाद 4 से 2 का इंटरेक्शन करेंगे, L1+L2 तो 2, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 6 ऐसे सारे टर्म्स 2 से चालू हो जाएगा, तो मतलब डी से चालू होगा, डी ये सब आगे ले जाइए, एफ जी एच आई जो भी है वो कर दीजिए, इसको लिख सकते हैं कि नहीं, टर्म सिंपल है, फाइंड द वैल्यू ऑफ एल एंड एंस ऑफ जे।
गुड, यस इज इक्वल टू जीरो में तो जे सिंपल एल ही हो जाएगा, बाकी में उसमें हो जाएगा जे इज एल माइनस एस टू एल प्लस एस, डबलिंग ही होगी करेक्ट, सॉरी ट्रिपलिंग हो जाएगी इसमें, एस इज इक्वल टू वन के साथ जब करेंगे आप, यस इज इक्वल टू वन के साथ करेंगे तो ट्रिपलिंग हो जाएगी, हर एक लेवल तीन तीन में डिवाइड हो जाएगा आपको, गुड, कोई उसमें बाकी नहीं करना है, आराम से हो गया। ऐसे ही जे जे कपलिंग करना है, फाइंड द वैल्यू ऑफ जे, जे जे कपलिंग में क्या आ गया, पहले उसमें जे वन की वैल्यू हो गई एल वन माइनस एस वन सू टू एल वन प्लस एस वन, सो एक हो गई फोर एंड हाफ और एक हो गई थ्री एंड हाफ, थ्री एंड हाफ सेवन बाई टू एंड नाइन बाई टू जे वन, ऐसे इसमें हो गया थ्री बाई टू एंड फाइव बाई टू, फिर दो का कॉम्बिनेशन बना लीजिए जे वन प्लस एट, किया कि नहीं किया, किया बुक का क्वेश्चन है, सेवन प्लस एट डायग्राम बना कर लिख दीजिए, क्वेश्चन नंबर थ्री पूरा आता है, फोर भी हो गया थ्री भी हो गया, गुड। अब आप जो जिसमें कंफर्टेबल फील करते हो कर लीजिए, आगे जाइए क्वेश्चन नंबर टू में आइए। अब टाइम देखिए, ये तो बहुत ही कम टाइम में हो जाएगा, इसको लिखने के लिए आपके पास खूब समय है, इसको भी लिखने के लिए बहुत समय है, इसका मतलब आपके पास पूरा टाइम है, स्पेक्ट्रोस्कोपी के करने के लिए आपके पास समय ही समय है, 36 मिनट्स का टाइम होता है, उससे कम में एसेस कर लेंगे, कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे, नीट एंड क्लीन कर लेंगे। क्वेश्चन थ्री, क्वेश्चन टू आपकी चॉइस है, देखो क्वेश्चन टू क्या है, क्वेश्चन टू ए, यूजिंग पावलीज स्पिन मैट्रिसेस प्रूव दैट इट इज 8 प्लस 6 प्लस 6 20 मार्क्स का क्वेश्चन है, यूजिंग पावलीज स्पिन मैट्रिसेस आई मीन यू हैव टू डिफाइन सिग्मा एक्स सिग्मा वाई सिग्मा जेड 0 1 1 0 जो भी है आपको 0 माइनस आई आई 0 1 0 0 1 सिग्मा एक्स सिग्मा वाई प्लस सिग्मा वाई सिग्मा एक्स इज 0, आराम से दिखा सकते हैं मल्टीप्लाई करके, तीनों दिखाना है आपको 8 नंबर के हैं, तीनों को मल्टीप्लाई कर करके ऐड करके दिखा दीजिए करेक्ट, ये हो जाएंगे आपके 8 मार्क्स का पहला वाला पार्ट 8 मार्क्स का है करेक्ट, इसका मतलब दो दो नंबर के तीन थ्री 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 मार्क्स के ऑल द थ्री पार्ट्स हैं, दो नंबर का है कोई भी उसमें, सिग्मा प्लस सिग्मा माइनस इज टू वन प्लस सिग्मा जेड, ये क्या जी सिग्मा प्लस क्या होता है सिग्मा एक्स प्लस आई सिग्मा वाई आयोटा सिग्मा वाई, सिग्मा माइनस क्या है सिग्मा एक्स माइनस आई सिग्मा, प्लस माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा सिग्मा एक्स स्क्वायर प्लस सिग्मा वाई स्क्वायर प्लस आयोटा टाइम सिग्मा एक्स सिग्मा वाई कम्यूटेटर, सिग्मा एक्स स्क्वायर प्लस सिग्मा वाई स्क्वायर क्या वैल्यू हो गई टू हो गई, सिग्मा एक्स स्क्वायर इज वन सिग्मा वाई स्क्वायर इज वन, सो वन प्लस वन टू, टू प्लस आई टू आई सिग्मा सिग्मा एक्स सिग्मा वाई सिग्मा एक्स सिग्मा वाई वही हुआ ना सिग्मा एक्स सिग्मा वाई इज व्हाट आई टाइम्स सिग्मा जेड करेक्ट, तो हो गया आपको आ गया आई स्क्वायर माइनस आई था ना आप तो माइनस आई स्क्वायर प्लस हो गया टू प्लस टू सिग्मा जेड हो गया अपने आप प्रूव हो गया ओवरली, आराम से कर सकते हैं इसका, सिर्फ डिफाइन करना है कर देना है। अब ये जरा गड़बड़ सिग्मा अल्फा प्लस सिग्मा बीटा आई सिग्मा क्या होता है वेयर सिग्मा अल्फा बीटा का मान, गुड जब शुरू के दो पार्ट हो गए देवी सहयोग कर ले वही जाना चाहिए, एल्फा बीटा क्या है क्या है एल्फा इज नॉट इक्वल टू बीटा इज नॉट इक्वल टू गामा, इंटरप्रेट करिए छह नंबर का क्वेश्चन है क्या होना चाहिए, एल्फा कोई कोई चीज है जो बीटा के बराबर नहीं है, मतलब कोई नंबर भी है, नंबर हो सकता है कि नहीं हो सकता है, एक्स वाई जेड भी हो सकता है, तो प्लस में तो कुछ होगा नहीं है, ये गलत प्रिंट है, ये मेरे समझ में गलत प्रिंट है, अगर कोई एल्फा बीटा गामा की मेरे नजर में तो कोई वैल्यू नजर आ रही नहीं है, ये सिग्मा अल्फा सिग्मा बीटा इज आई टाइम्स सिग्मा गामा होता है कि नहीं होता है, सिग्मा एक्स सिग्मा वाई आई टाइम्स सिग्मा जेड सिग्मा एक्स सिग्मा वाई आई टाइम्स सिग्मा जेड और अल्फा इज नॉट इक्वल टू बीटा इज नॉट इक्वल टू गामा, प्रूफ हो गया यहाँ पर, प्लस की जगह क्या होना चाहिए था मल्टीप्लीकेशन होना चाहिए था, बस यही इसको इंटरप्रेट करना है, गलत लिखा हुआ है, तो इसको यहाँ लिखेंगे सिग्मा अल्फा इंटू सिग्मा बीटा इज आई टाइम्स सिग्मा गामा वेयर अल्फा कुड बी एक्स वाई जेड एनीथिंग हो सकता है उसमें से, तो सिग्मा एक्स सिग्मा वाई आई टाइम्स सिग्मा जेड, ऊपर सिग्मा एक्स सिग्मा वाई सिग्मा जेड को डिफाइन कर रखा है, मल्टीप्लाई करके कर देंगे जी, हो गया जी तीनों, भाई साहब ऊपर डिफाइन किया हुआ, अगर आप पढ़ नहीं सकती तो मैं क्यों एग्जाम दे रही हैं, अगर आप पढ़ नहीं सकती क्वेश्चन को इंटरप्रेट प्रॉपरली नहीं कर सकती तो क्या नहीं होगा प्री डिक्लेयर होगा, समझ में आ गया ना, मैम थंब रूल मेरे हमेशा याद रखते रहिए, जो हमेशा लोग यही याद रखते हैं मैंने क्या कहा था, अगर आप चीजों को कंप्रेहेंड नहीं कर सकते प्रॉब्लम कहाँ जा रही है, पेपर आपके सामने है, हाँ जी दिस इज द सेकंड क्वेश्चन सेकंड पार्ट इसमें डिराइव करना है
डिराइव नहीं कि उसमें लिखा यूजिंग पावली स्पिन मैट्रिसेस. सो पावली स्पिन मैट्रिसेस आर डिफाइंड, दे आर 2x2 मैट्रिसेस फॉर 2x2 है ना, स्पिन हाफ पार्टिकल के लिए. पावली स्पिन मैट्रिसेस एग्जिस्ट ओनली फॉर स्पिन हाफ पार्टिकल, और स्पिन हाफ पार्टिकल का मैट्रिक्स 2x2 का ही होगा, और जो 2x2 का मैट्रिक्स है उसी को पावली स्पिन बोलते हैं. अगर एंगुलर मोमेंटम पे जाता तो एस इक्वल टू 1 पे लेबल ले सकता था, 3x3 हो जाता या कुछ और हो जाता वो, तो पावली स्पिन मैट्रिसेस नहीं होता, करेक्ट. इसलिए तीन चीजें डिफाइन करनी थी, हो गया. देखिए जी दूसरा 15 मार्क्स का, फाइंड अनसर्टेनिटी इन मोमेंटम ऑफ ए पार्टिकल व्हेन इट्स पोजीशन इज डिटरमाइंड विद इन 0.02 सेंटीमीटर. डेल्टा एक्स दे दिया है, मोमेंटम चाहिए तो क्या लगेगा, डेल्टा एक्स डेल्टा पी एक्स इज ग्रेटर देन इक्वल टू एच क्रॉस बाई टू. डेल्टा पी एक्स मालूम पड़ गया आपको, एच क्रॉस बाई टू डिवाइडेड बाई डेल्टा एक्स. एच क्रॉस बाई टू कितना होता है, 1.05 इनटू 10 रेज़ टू पावर माइनस 34. 1.05 कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, डेल्टा एक्स दिया हुआ है, डेल्टा पी एक्स निकल गया आपको और इतना होना चाहिए. लेकिन इससे पहले आपको हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल का स्टेटमेंट देना है. अनसर्टेनिटी टू कैनोनिकल कॉन्जुगेट वेरिएबल्स इज ग्रेटर देन इक्वल टू मिनिमम अनसर्टेनिटी इज एच क्रॉस बाई टू, करेक्ट. सो लिख देंगे आपको एक्स और पी एक्स में, हो गया पहला वाला बात, ठीक है जी. सिर्फ 2 नंबर का है, बहुत ज़्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है, समझ रहे हैं. आपको कंफ्यूज करने के लिए पहला वाला पार्ट पूछा गया है, क्योंकि बाकी वाले पार्ट जो 15 मार्क का क्वेश्चन है अपने आप में 10-10, 5-5 नंबर के हैं दोनों पार्ट्स. फाइंड आउट द अनसर्टेनिटी इन द वेलोसिटी ऑफ एन इलेक्ट्रॉन ऑफ अल्फा पार्टिकल, ऑफ एन इलेक्ट्रॉन एंड अल्फा पार्टिकल व्हेन दे आर लोकेटेड विद इन 15 × 10⁻¹¹. वही लगना है, डेल्टा एक्स डेल्टा पी एक्स इज ग्रेटर देन इक्वल टू एच क्रॉस बाई टू, करेक्ट. अब पोजीशन ये दे दिया, उसकी जगह पोजीशन बदल दिया, वेलोसिटी चाहिए, मोमेंटम क्या होगा, एम डेल्टा वी एक्स, एम डेल्टा वी एक्स, दोनों का आवास मालूम हुआ. कैलकुलेट कर लीजिए, तीनों आंसर करेक्ट होने चाहिए. अगर आपके आंसर करेक्ट है, 5-5 मार्क्स के मैंने तीनों पार्ट दिए हैं आपको, 3-3 मार्क्स ईज दे दूंगा. इससे सरल क्वेश्चन मेरी समझ में कोई हो नहीं सकता था, ईजिली 5 मिनट के अंदर बिना कट्टस पिट्टस के मैं सारे क्वेश्चन लिख सकता हूँ, आंसर लिख सकता हूँ, सब आंसर निकाल रखे हैं मैंने अपने हिसाब से. देख रहे हैं जी, सारे आंसर निकाल रखे हैं के जी मीटर पर सेकंड में मैंने. स्टेटमेंट लिख के इसको एम्बेलिस करना है मुझे, गार्निश करना है बस आंसर को, न्यूमेरिकल आंसर करेक्ट होने चाहिए थे. बी पार्ट भी हो जाएगा, कुछ नहीं है. अब भैया सी पार्ट, अगर सी पार्ट आता है तब ये भी कर सकता था मैं. अब मुझे सोचना, अब मुझे इसके बाद डिसीजन लेना पड़ेगा कि मैं कौन सा क्वेश्चन करूँगा. ए पार्टिकल इज मूविंग इन 1-डायमेंशनल बॉक्स ऑफ विथ 50 एंगस्ट्रॉम्स एंड इनफाइनाइट हाइट, इनफाइनाइट हाइट. कैलकुलेट द प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द पार्टिकल विद इन एन इंटरवल ऑफ 15 एंगस्ट्रॉम्स एट द सेंटर्स ऑफ द बॉक्स वेयर इट इज इन द स्टेट ऑफ लीस्ट एनर्जी. लीस्ट एनर्जी मतलब ग्राउंड स्टेट, मतलब एच स्क्वायर बाई एट एम एल स्क्वायर एनर्जी है उसकी, तब उसमें उसकी प्रोबेबिलिटी चाहिए. वेव फंक्शन क्या होता है इसमें, √2 / नॉर्मलाइज्ड वेव फंक्शन होता है साइन, ठीक है. अगर आपने साइन लिख दिया तो आपका आंसर नहीं आएगा. कहाँ कहाँ पर सेंटर लिया हुआ, क्या कह रहा है वो. फाइंडिंग द प्रोबेबिलिटी विद इन एन इंटरवल ऑफ 15 एंगस्ट्रॉम्स एट द सेंटर ऑफ द बॉक्स, स्केल कहाँ से शुरू हो रहा है, सेंटर ऑफ द बॉक्स पे है, गुड. एक्स इजिकल टू 0 सेंटर में, और 50 का मतलब हो गया -25 और 25, और 15 का मतलब हो गया -7.5 and 7.5. समझ में आ गया, तो ग्राउंड स्टेट में कोसाइन होगा तभी सेटिस्फाई होगा वेव फंक्शन. √2 / L cos πx / A ये वेव फंक्शन है, गुड. क्योंकि सेंटर से लूंगा और इंटीग्रेशन कहाँ ले जाना है मुझे, -7.5 to 7.5, तब वो 15 का इंटरवल होगा. गुड, आराम से कैलकुलेशन हो जाएगी, आधा पेज से ज़्यादा नहीं लगा मुझे कैलकुलेट करने में. 0.902 आंसर आएगा, कॉस वेव फंक्शन होगा √2 / L नॉर्मलाइज वेव फंक्शन लिख दिया है, ग्राउंड स्टेट एनर्जी का √2 / L cos πx / L साई स्टार एक्स आई एक्स डी एक्स, 2 / L 2 / 25 हो जाएगा, स्क्वायर करेंगे कॉस स्क्वायर पाई एक्स बाई 25 डी एक्स, इसको लिख देंगे 1 + cos 2θ/2, इंटीग्रेट कर देंगे साइन 108 डिग्री आंसर आ जाएगा. साइन 108 का भी वैल्यू आराम से कैलकुलेटर से निकल आता है, 0.302 आ जाएगा, 0.302 + 0.6 0.902, दैट इज व्हाट इज द कैलकुलेशन. ओरली आराम से कर दिया, गुड. तीनों पार्ट हो गए, तीनों क्वेश्चन हो गए. अब मैं तो क्वेश्चन 2 ही करूँगा जी, क्वेश्चन यही करूँगा मैं.
मैं तो यही करूँगा, अगर मैं उठा मुझे मालूम है तीनों क्वेश्चन में छाप दूंगा, मुझे पूरे एकदम क्लियर है कि मुझे इस क्वेश्चन में क्या करना है, मुझे कोई कन्फ्यूजन नहीं है इसमें। हाँ जी, डेफिनेशन वाला पार्ट कम है ना इस वाले क्वेश्चन में, तो हमें मतलब ये क्वेश्चन में देखिए मार्क्स तो किसी में भी मिलेंगे, ये क्वेश्चन है हमारे कॉन्फिडेंस का कि आप किस में कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं। अगर आप कि न्यूमेरिकल में आपको कॉन्फिडेंस नहीं है तो आप इसको क्यों करेंगे, आप तो इसी में वॉक डाउन हो जाएंगे, सिग्मा अल्फा सिग्मा बीटा देख के ही पता नहीं क्या लिखा है, तो आप इसको करेंगे क्यों, आपको करना ही नहीं चाहिए इसको। फिर तो आप बेटर क्वेश्चन 3 और क्वेश्चन 4 को कीजिए, उनको छापिए जाके आराम से, 30-30, 32-32 नंबर तो दूंगा उसमें मैं, इसमें तो आपको कोई भी गलत हो गया। ये क्वेश्चन तो वही करेगा जो आउटस्टैंडिंग है, समझ गए जी, ये क्वेश्चन तो वही करेगा जिसके शुरू के 5 पार्ट करेक्ट होंगे, उसके बाद वो असेस करेगा। मैं उसको 35 नंबर दूंगा इस क्वेश्चन में, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट नहीं करता कि सारे इसको करेंगे, समझ रहे हैं जी। लेकिन इसको जो वही करेगा मेरे पास, जब मैं टेस्ट कभी एक पेपर अगर पूरा उठा के दे दूं, जिसका क्वेश्चन 1 का 5 पार्ट करेक्ट होगा, वो इस क्वेश्चन को टच करेगा और उठा के मैं 32-33-34 मार्क्स दे दूंगा इस क्वेश्चन में, क्योंकि थ्योरी तो सभी लिख रहे हैं। लेकिन इसका मतलब नहीं कि मार्क्स नहीं लाए जा सकते, मार्क्स तो आराम से थ्योरेटिकल क्वेश्चन में भी आ जाएंगे, अगर क्वेश्चन आपने सही लिखे हैं 32-32 नंबर तो आएगा। इसमें अगर एक पार्ट भी कहीं गलत हो गया तो एवरेज मार्किंग आपकी 20 से भी कम चली जाएगी, हर एक में स्कोप है। लास्ट क्वेश्चन में गलत होने का खूब स्कोप है, आपका आंसर मैच ना करें, आपके पहले वाले थर्ड पार्ट में गलत होने का खूब स्कोप है 6 नंबर का, फिर आपका इसमें भी स्कोप है कि इसमें से किसी का भी आंसर गलत हो जाए न्यूमेरिकल, तो इसमें बहुत ज्यादा रिस्क है। गुड, लेकिन इसमें रिस्क कौन लेगा, कोई ना कोई तो लेगा ही। जो मेरे पास IIT JEE की टॉप 10 की रैंक बैठी होगी ना फिजिक्स ऑप्शनल में, वो यही करेगी जाके, समझ रहे जी अंतर क्या है। और बाकी के लिए मैं क्वेश्चन रिकमेंड नहीं करता हूँ, लेकिन जो बहुत कॉन्फिडेंट है, जो जिंदगी भर न्यूमेरिकल ही करता आया है, लगता है कुछ नहीं है इस न्यूमेरिकल में, पूरी क्रिस्टल क्लियर चीजें हैं, ये वुड हैव डेफिनेटली प्रेफर्ड टू सॉल्व दिस एंड आई वुड हैव डेफिनेटली गिवन हिम 34 मार्क्स, बाकी क्वेश्चन में 32 दे रहा हूँ। तो दिस क्वेश्चन हैज बीन अटेम्प्टेड बाय ओनली फ्यू पीपल एंड ऑल 3 पार्ट्स आर करेक्ट, आई विल गिव देम 2-3 मार्क्स एक्स्ट्रा करेक्ट, ऐसे ही होता है जी। चलिए जी, तीनों क्वेश्चन ठीक थे, तीनों कर सकते थे आप, तीनों क्वेश्चन आप कर सकते थे। अब क्वेश्चन नंबर 1 में चले जाइए जी, कोई जिसमें कोई चॉइस नहीं है मेरे पास, जिसमें कोई मेरी चॉइस नहीं है। द फर्स्ट लाइन इन द प्योर रोटेशनल स्पेक्ट्रम ऑफ SCL अपीयर्स एट 21.18 सेंटीमीटर इनवर्स, 21.18 सेंटीमीटर इनवर्स देखते ही क्या है, कौन सा स्पेक्ट्रा होना चाहिए, रोटेशन होना चाहिए 100 सेंटीमीटर इनवर्स से नीचे वाला रोटेशनल होता है, माइक्रोवेव होता है, माइक्रोवेव का रीजन है ये क्या रीजन है, माइक्रोवेव का रीजन है, रोटेशनल स्पेक्ट्रा है, बॉन्ड लेंथ ऑफ द मॉलिक्यूल। सो SCL के लिए रोटेशनल स्पेक्ट्रा में क्या गैप होता है, रिजिड रोटेटर मॉलिक्यूल है, SCL नेचर उसका ये है, 2B गैप होता है, 2B आ गया, आपको B मालूम पड़ गया, B क्या है, H/8π² CI है, गुड, I आ गया, I क्या है, μr² है, म्यू कितना है, m1 m2 m1 + m2 है, करेक्ट, mu में म्यू आ गया कि नहीं आ गया, H और CL दोनों मालूम, H1 है, CL 35.5 है, तो दोनों को mu में आ गया, mu को कन्वर्ट कर दीजिए μr² करके आपको तो आर आ जाएगा इससे, बॉन्ड लेंथ ही पूछा, हमारा तो क्लियर है, 2B लिख दिया जी, बॉन्ड लेंथ कैलकुलेट करके आ जाएगी जी 1.27 आ जाएगी इसकी, 1.27 एंगस्ट्रॉम्स आनी चाहिए, AC की ऑर्डर क्या आनी चाहिए, मेरी कैलकुलेशन तो 1.27 एंगस्ट्रॉम्स आई है, ठीक है जी, कुछ नहीं है, हो गया। डी पार्ट, कैलकुलेट द लार्मर प्रोसेशनल फ्रीक्वेंसी, बार बार लार्मर प्रोसेशनल फ्रीक्वेंसी से डेरिवेशन चालू किया था, कोई भी एंगुलर मोमेंटम, जब भी कोई भी एटम है जब उसको मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो क्या होता है, टॉर्क लगता है, टॉर्क की वजह से क्या होता है, एंगुलर मोमेंटम प्रोसेस करता है, तो उसमें Δl/L करके प्रोसेशनल फ्रीक्वेंसी निकाली थी, क्या आती है, न्यू EV/4πm आती है, न्यू कितनी होती है, EV/4πm, करेक्ट, देखो सब कुछ लिखा हुआ है, फ्रीक्वेंसी और मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है, कैलकुलेट द स्प्लिटिंग इन वेव नंबर्स, आप स्पेक्ट्रल, अच्छा डी, कैलकुलेट द स्प्लिटिंग इन वेव नंबर्स ऑफ स्पेक्ट्रल लाइन ड्यू टू नॉर्मल जीमन इफेक्ट, करेक्ट, तो क्या होता है, न्यू होता है आपको EV/4πmc हो जाएगा, EV/4πmc
फोर पाई एम सी, ई बी बाई फोर पाई एम फ्रिक्वेंसी होती है, वेव नंबर के नंबर कितनी हो जाएगी बाई सी, तो ई बी बाई फोर पाई एम सी हो गई। कैलकुलेट कर दीजिए, डेरिवेशन करके दिखा दीजिए, वो डेरिवेशन हो गई, सिंपल करके दिखा दीजिए, न्यू नॉट प्लस माइनस ई बी बाई फोर पाई एम है, रीमन शिफ्ट में क्या है, ओरिजिनल लाइन न्यू नॉट है, बाकी कितनी है न्यू नॉट प्लस माइनस ई वी बाई फोर पाई एम, करेक्ट। तो डेल्टा न्यू मालूम पड़ गया आपको, वेव नंबर में चाहिए तो बाई सी, ई वी बाई फोर पाई एम सी करना है आपको, सारा डेटा मालूम है, कैलकुलेट कर लीजिए जी, करेक्ट। लार्मर फ्रीक्वेंसी है 7 × 10⁻⁹ हर्ज है, लार्मर फ्रीक्वेंसी ई वी बाई फोर पाई एम, सी से डिवाइड कर देंगे 3 × 10⁸ से और कर दीजिए आपको, तो मीटर इन्वर्स में चली जाएगी, ठीक है जी। ई और डी में कुछ नहीं करना है, कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं आप, क्वेश्चन वन सी, ये बीम ऑफ 12 ईवी इलेक्ट्रॉन इज इंसिडेंट ऑन ए पोटेंशियल बैरियर ऑफ हाइट 25, वी नॉट इज 25, एनर्जी इज 20, ई इज लेस देन वी हो गया, ई इज लेस देन वी हो गया, विड्थ हो गई 0.05 नैनोमीटर, क्वांटम मैकेनिकल टनलिंग हो गई, हो गई कि नहीं, कैलकुलेट द ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट, हर बार कराया जी ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट, क्या फार्मूला है, एग्जैक्ट फार्मूला है 4e v0 - e / 4e v0 - e प्लस v0² साइन स्क्वायर हाइपरबोलिक k2l, k क्या है √2m, v0 - e / h × l, kl की वैल्यू कैलकुलेट कर लीजिए, अगर वो लेस देन 1 है तो आपको अप्रोक्सीमेट फार्मूला लगाना है, और सॉरी लेस देन l है, लेस देन 1 है तो एग्जैक्ट फार्मूला लगाना है, ग्रेटर देन 1 है तो आपको अप्रोक्सीमेट फार्मूला लगाना है, अप्रोक्सीमेट फार्मूला का मतलब है 16e v0 - e / v0² e^(-2k2l, करेक्ट, k2l कैलकुलेट कर लीजिए, पूरा फार्मूला लिख दीजिए, एग्जैक्ट फार्मूला बना बता दिया, डायग्राम बना लिया आपने, डायग्राम बना लिया आपने, मुझे तो कुछ करना ही नहीं पड़ रहा है, देख बिना करे हुए ही मैं सीधे सारे मुंह जवानी पूरे क्वेश्चनों को आंसर कर दे रहा हूँ। K2L की वैल्यू आ जाएगी 0.92, √2m v0 - e / h × l की वैल्यू आ जाएगी 0.92, लेस देन 1 है, लेस देन 1 है, लेस देन 1 है, एग्जैक्ट फार्मूला लगाना है, कुछ नहीं करना है, 4e v0 - e / 4e v0 - e + v0² साइन स्क्वायर हाइपरबोलिक k2l कैलकुलेट कर दिया मैंने आपको, 0.92 है, अब हो गया 4 × 12 × 13 + 25 × 25 तो उसे डिवाइड कर दिया 1/1 + 1.0016 साइन स्क्वायर हाइपरबोलिक 0.4861 आ जाएगा 48%, कितनी प्रोबेबिलिटी 48%, कैलकुलेट कर दिया जी डायग्राम से। स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, हर बार टेस्ट सीरीज में दिया हुआ, जो जो क्वेश्चन दिए हैं सारे टेस्ट सीरीज में दिए हुए क्वेश्चन हैं, सारे क्लासरूम में कराए हुए क्वेश्चन हैं। सी पार्ट हो गया, बी पार्ट क्या है, नॉर्मलाइज वेव फंक्शन ऑफ हाइड्रोजन एटम इन वन स्टेट इज गिवन टू यू, वैसे ही बने याद है 1/√πa₀³e^(a₀ai) बीइंग द बोर इट इज, कैलकुलेट द एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ पोटेंशियल एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है e²/4πε₀₀(1/r), इसका मतलब हो गई 1/r की एक्सपेक्टेशन वैल्यू 1/a हो जाएगी, 1/a की वैल्यू 0.53 होती है, a की वैल्यू ये a भी दिया हुआ है वहाँ पर, a भी दिया हुआ है, पूरा कैलकुलेट कर लीजिए, ये हो जाएगी -1.6 ev ऊपर डिवाइडेड बाई 0.53 27.2 ev आ जाएगा, वही आना चाहिए 13.6 होती है। टोटल एनर्जी ग्राउंड स्टेट में कितनी होती है, इस स्टेट में टोटल एनर्जी कितनी है -13.6 ev, करेक्ट, और एनर्जी क्या है, काइनेटिक प्लस पोटेंशियल है, काइनेटिक पॉजिटिव होती है, पोटेंशियल निगेटिव होती है, निगेटिव -13.6 आ रही है, इसका मतलब क्या होना चाहिए, उसको डबल होना चाहिए, पोटेंशियल एनर्जी -13.6 × 2 वही आएगी, कैलकुलेट करके वही आनी चाहिए -27.2 ev आ जाएगा, ये आंसर चेक करना है, करेक्ट हो गई जी, किया हुआ है क्लास में, मैं तो r⁻⁴ की भी वैल्यू एक्सपेक्ट करके बताई हुई है आपकी, दैट इज बी पार्ट। अब बचा कुल मिला के ए पार्ट, फाइंड द मिनिमम मैग्नेटिक फील्ड नीडेड फॉर द जीमैन इफेक्ट टू बी ऑब्जर्व्ड इन स्पेक्ट्रल लाइन ऑफ 400 nanometers When a spectrometer whose resolution is this is used, lambda दे दिया 400 nanometer, resolution का क्या मतलब है, delta lambda है, write down the nearest integer, correct। तो आपको जीवन
फाइंड द मिनिमम मैग्नेटिक फील्ड नीडेड फॉर जी मैन इफेक्ट. जी मैन इफेक्ट, जी मैन इफेक्ट में डेल्टा न्यू क्या होता है? न्यू जीरो सेंट्रल लाइन है और बाकी कितनी है? न्यू जीरो प्लस माइनस ई वी वाई 4πm. तो डेल्टा न्यू कितना है? ई वी वाई 4πm, करेक्ट. डेल्टा न्यू, तो डेल्टा लैम्डा क्या, न्यू क्या होता है? लैम्डा क्या होता है? न्यू बाई सी होता है. न्यू इज सी बाई लैम्डा, न्यू इज सी बाई लैम्डा. तो डेल्टा लैम्डा कितना हो गया? सी बाई डेल्टा न्यू, सी बाई डेल्टा न्यू. निकाल लीजिए इसको, उल्टा बोल दिया क्या मैंने. डेल्टा लैम्डा निकाल लीजिए उससे, डेल्टा लैम्डा आ जाएगा आपको न्यू बाई सी हो जाएगा. लैम्डा इज न्यू बाई सी, करेक्ट. डेल्टा लैम्डा कितना हो गया? डेल्टा न्यू बाई सी. ई वी बाई 4πmc हो गया. क्या हो गया? डेल्टा लैम्डा ई वी बाई 4πmc. डेल्टा लैम्डा दिया हुआ है 0.01 नैनोमीटर्स, लैम्डा दिया हुआ है 400 नैनोमीटर्स, करेक्ट. डाल दीजिए भी, आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? जी आ जाएगा भी. डेल्टा लैम्डा हो गया ई बी अपॉन 4πmc. डेल्टा लैम्डा का फॉर्मूला लिख दिया डेल्टा न्यू से. बी की वैल्यू कल को 39 टेस्ला के आसपास आएगी. गुड, न्यूमेरिकल फार्मूला सॉल्यूशन प्रॉब्लम है. यही क्वेश्चन भी, डी पार्ट भी ऑलमोस्ट यही था ना, 40% निकाली थी. हो गया पूरा पार्ट? कितनी देर में डिस्कस कर दिया मैंने? तो आंसर भी बता दिया जी, 20 मिनट में घर से करके आया था. एक घंटे से कम में 55 मिनट में तो चारों पार्ट करके चला गया जी. उससे कम में मैं लिख सकता हूँ, इससे कम टाइम में मैं तीनों क्वेश्चनों को लिख सकता हूँ बिना किसी कट्टस पिट्टस के, बिना किसी कट्टस पिट्टस के. पेपर देखने के साथ ही मुझे मालूम पड़ गया था मुझे क्या लिखना है. दैट इज द क्वेश्चन ऑफ कॉन्फिडेंस. सेक्शन ए, गुड. सेक्शन बी से एक क्वेश्चन करना होता है जो न्यूक्लियर फिजिक्स का है, क्योंकि सॉलिड स्टेट फिजिक्स और इलेक्ट्रॉनिक्स के क्वेश्चनों को मैच करता है. कोई भी क्वेश्चन इस बार सॉलिड स्टेट फिजिक्स का नहीं है, सब इलेक्ट्रॉनिक्स की. क्वेश्चन 7 भी इलेक्ट्रॉनिक्स का है, क्वेश्चन 8 भी इलेक्ट्रॉनिक्स का है. उसका सी पार्ट, सी पार्ट जो क्वेश्चन 8 का है न्यूक्लियर फिजिक्स का है. बाकी चूंकि आपको ए और बी नहीं आते इसलिए आप 8 कर नहीं सकते. 7 में भी आपको नहीं आते इलेक्ट्रॉनिक्स के, दोनों पार्ट दिया हुआ ए और सी, वो भी नहीं कर सकते आप. कोई इशू नहीं, क्वेश्चन 6 कर लेंगे पूरा का पूरा. क्वेश्चन सी पूरा का पूरा हो जाएगा जी आपका, क्वेश्चन सी आपका फुल आंसर हो जाएगा जी. जो जो लिखा हुआ है आपको देखे जी. क्वेश्चन नंबर में सी को सेलेक्ट कर रहा हूँ, मुझे मालूम है मुझे ना तो 7 आता है ना मुझे 8 आता है. ये लीजिए जी, देखिए जी. एन चैनल एफईटी, मैंने एफईटी नहीं पढ़ा है, आपने भी नहीं पढ़ा है ना, याद है आपको एन चैनल में क्या है? करेक्ट, ये मुझे पार्ट नहीं आता 10 नंबर का क्रॉस. देखो जी 7 में, अब आप देखे जी बी पार्ट तो मैं कर सकता था, मुझे ये ट्रांजिस्टर फ्रांजिस्टर भी पहले नहीं पढ़ा है. पहले तो मुझे सी पार्ट नहीं आता है सीधे, पहले तो मुझे सी पार्ट नहीं आता है. दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है. अगर मैंने पढ़ा होता तो बहुत सरल है, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें. इफ रेसिस्टर इज कनेक्टेड बिटवीन द कलेक्टर एंड द बेस ऑफ दिस, कैलकुलेट द क्वेश्चन इन कलेक्टर करंट. अगर आपने ये ट्रांजिस्टर पढ़ा होता तो आप ये कर सकते. 20 नंबर का क्वेश्चन है, सरल नहीं होगा, लंबा ही होगा, पूरा आपको मालूम होना चाहिए. करेक्ट, ये भी नहीं आता है, आता है आपको तो बहुत अच्छा है. अब ये है मेटलिक स्टेट ट्रांजिशन मेटल स्कैंडियम हैज ए सिंगल, ये सॉलिड स्टेट फिजिक्स का है, हैज ए सिंगल इलेक्ट्रॉन इन 3D सबसेल. कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ टोटल एंगुलर मोमेंटम जे एंड लैंड स्प्लिटिंग फैक्टर जी. लैंड स्प्लिटिंग फैक्टर याद है आपको क्या होता है? 1+JJ+1+SS+1-LL+1/2JJ+1. 3D का जो इलेक्ट्रॉन है सिंगल इलेक्ट्रॉन 3D में होगा उसको, उसके लिए आप बाकी क्वांटम नंबर निकाल सकते. सिंगल इलेक्ट्रॉन है, यस इज इक्वल टू हाफ. अरे कुछ आता है क्या ऐसा? ठीक है जी, लैंड जी स्प्लिटिंग फैक्टर निकल आएगा. विच द वैल्यू डिटरमिन द वैल्यू द लोएस्ट एनर्जी स्टेट, इससे निकल आएगा आपको 0.5 टेस्ला से जी भी मालूम पड़ जाएगा.
मिनिमम एनर्जी म्यू बी भी होती है जाके आपके डाइपोल की वजह से ही सारी चीजें होती हैं। तो एनर्जी आती है आपकी म्यू बी इंटू बी, सारा डेटा मालूम है हमारे पास। अब म्यू को निकाल सकते हैं जी की वजह से, ये हम कर सकते थे, ये पार्ट हम कर सकते हैं, लेकिन ना तो मुझे सी आता है ना मुझे ए आता है, इसलिए मैं क्वेश्चन 7 भी नहीं कर पाऊंगा। क्वेश्चन नंबर 8 ये देखते ही मैंने कभी नहीं किया जी, छोड़ो जी, ना तो मुझे आता है जी 8 पार्ट, ना मैंने ये सब देखा है, 20, 10, 30 ये भी नहीं आता जी। अगर मुझे डी पार्ट आता भी है तब भी नहीं करूंगा मैं, वो तो तब करूंगा जब मुझे 6 में 20 नंबर का भी नहीं आता हो। तो मुझे दोनों क्वेश्चनों में ए में भी 20 का आता है, 7 में भी 20 का आता है, मैक्सिमम दिमाग लगा के अगर करूंगा डी पार्टी कर पाऊंगा मैं, और मुझे इसमें भी अगर मैं लिखूंगा तो मुझे सिर्फ सी पार्ट। एक्सप्लेन द फिनोमेना ऑफ इंटरनल कन्वर्जन एंड डिफाइन द इंटरनल कन्वर्जन कोएफिशिएंट, कर चुका हूं जी डिटेल में। डिफाइन व्हाट कंडीशन इंटरनल कन्वर्जन प्रोसेस बिकम्स इंपॉर्टेंट, सारी बताई इंटरनल कन्वर्जन कोएफिशिएंट कब कब होता है, कैसे कैसे इंटरनल कन्वर्जन होता है, डेल्टा एल और जी की जो वैल्यू सारी बताई मैंने आपको, पूरा डिटेल किया हुआ है। मैं इसको लिख सकता था पार्ट को, लेकिन ना तो जी मुझे बी आता है और ना मुझे ए आता है जी। फिनिश्ड, तो मेरे पास चॉइस क्या है, सिर्फ छही करना, मेरे को दिमाग नहीं लगाना, मेरा दिमाग एकदम कूल और काम है, क्योंकि मुझे करना ही नहीं है। देखने के साथ ही मुझे कहाँ छापना था, सेक्शन ए से 3 छाप लिए मैंने, अब मुझे सिर्फ एक ही क्वेश्चन यहाँ सेलेक्ट करना है, उसमें से जितना भी आ जाए सब भगवान की कृपा है, ये तो भगवान की कृपा बहुत जरूरी है। 6C, हाउ मेनी टाइप्स ऑफ न्यूट्रिनोज एग्जिस्ट, हाउ डू डिफर इन देयर मासेस, मुझे सारा डिटेल मालूम है सारे न्यूट्रिनों के बारे में, न्यूटो कैसे रिएक्शंस में प्रोड्यूस होते हैं, वो सारे रिएक्शन लिख के पूरी महाभारत लिख दूंगा मैं इसके, हाउ डू डिफर देयर मासेस में, फर्मी चार्ज से उनके मास भी कैलकुलेट कराऊंगा, और पूरी मैंने डीसी तायल प्रेस्क्राइब करी हुई है, और जो डीसी तायल नहीं पढ़ता है पास नहीं होता है, चिंता मत करिए। तो अगर आपने डीसी तायल का ये पढ़ा है जाके, तो मैंने तो बेस लेवल जानकारी जानकारी दे दी है, डिटेल जानकारी डीसी तायल में एलिमेंट्री पार्टिकल में खूब बढ़िया से डिटेल लिखी हुई है, जो जितना बढ़िया से लिखेगा उसको मार्क्स दूंगा मैं। हाउ मेनी टाइप्स ऑफ न्यूट्रिनो एग्जिस्ट, 3 टाइप्स न्यूट्रिनो होते हैं, न्यू ई, न्यू म्यू, न्यूटो। न्यू ई का मास सबसे कम होता है, वो मास कहाँ से प्रेडिक्ट होता है, फर्मी बीटा डीके से जाके फर्मी थ्योरी से प्रेडिक्ट किया जाता है मास ऑफ न्यूट्रिनो, उसको भी महाभारत लिख सकता हूँ पूरी। हाउ डू डिफर इन देयर मासेस मैंने बता दिया, न्यू ई का मास सबसे कम, फिर उसके बाद न्यू मी का, फिर उसके बाद न्यूटो का, ये सी पार्ट आता है मुझे। बी पार्ट ये कितने का जी, 15 मार्क्स का, सो दैट इन द न्यूक्लियर सेल मॉडल द लेवल स्पेसिंग बिटवीन मेजर ऑसिलेटर सेल्स इज अप्रोक्सीमेटली एच क्रॉस ओमेगा इज 41 ए रेस टू पावर -1/3। ये क्वेश्चन पहले एग्जाम में आया हुआ, 2016 में आया हुआ, सेल मॉडल मैंने बताया हुआ है, सेल मॉडल मैंने बताया हुआ, मैंने इस क्लास में नहीं किया, किसी की दूसरी क्लास में किया है। 41 ए रेस टू पावर माइनस, डीसी तायल में सॉल्व दिया हुआ है। 3 तरीके के पोटेंशियल यूज किए जाते हैं सेल मॉडल में, किए जाते हैं कि नहीं, कौन कौन से 3 तरीके के पोटेंशियल यूज किए जा सकते हैं, कौन कौन से 3 पोटेंशियल बोला मैंने क्लास में, डीसी तायल फॉरगेट द एनी बुक, मैंने क्लास में क्या बताया आपको, मैंने तो एक क्लास में पूरा सेल मॉडल हांक दिया, 2.5 घंटे की क्लास में मैंने पूरा सेल मॉडल हांक दिया, उससे ज़्यादा हांकने की जरूरत नहीं है। क्या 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 था सेल मॉडल में, एसेंस क्या था सेल मॉडल का, 3 तरीके के पोटेंशियल कुछ भी हो सकते हैं, एक तो स्क्वायर वेल पोटेंशियल हो सकता है, युकावा पोटेंशियल हो सकता है, और हार्मोनिक ऑसिलेटर पोटेंशियल हो सकता है। हार्मोनिक ऑसिलेटर पोटेंशियल होगा तो डेरिवेशन आएगा जी आपको, और सोल्यूशन तीनों का यही होगा, आर के रेस्पेक्ट में मोशन होगी, एन क्वांटम नंबर आएगा, थीटा के रेस्पेक्ट में मोशन होगी, एल क्वांटम नंबर आएगी, और फाई के रेस्पेक्ट में होगी तो एल जेड होगा, यही सारी क्वांटाइज करके वहाँ पर लिखना था। स्टैंडर्ड डेरिवेशन है किताब में देगा, 41 ए रेस टू पावर -1/3, ये भी मैंने पिछले साल की टेस्ट सीरीज में दिया हुआ है, क्लास में कराया हुआ है ये क्वेश्चन भी। व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ स्टडी ऑफ ड्यूटेरॉन, ऑब्टेन द सॉल्यूशन ऑफ श्रोडिंगर इक्वेशन फॉर ग्राउंड स्टेट ऑफ ड्यूटेरॉन सो दैट ड्यूटेरॉन इज लूजली बाउंड सिस्टम, पूरा करा रखा है जी, 20 मार्क्स का पूरा करा रखा है जी। ये 15 मार्क्स का है, देखो ये 15 का है, वो भी 15 का ही होना चाहिए, 15 मार्क्स का भी मुझे आता है, मुझे ये भी आता है, मुझे ये पार्ट भी अच्छे से आता है। तो अगर आपने डीसी तायल नहीं पढ़ा है तो आपकी प्रॉब्लम है, मेरी प्रॉब्लम नहीं है, मेरी प्रॉब्लम नहीं है। ये मत सोचिए घोल के सबको सब कुछ पिला दिया जाएगा, मैं कैमरे के सामने बोल रहा हूँ, देश का सबसे बड़ा कंपटीशन है। मैंने 6 दिसंबर से चालू किया था और 6 फरवरी तक आते आते पूरा कोर्स किनारे लगा दिया, और किनारे लगा के पेपर भी सॉल्व कर दिया पूरा। अगर एक पार्ट नहीं आता तो क्या फर्क पड़ता है, फर्क ये पड़ता है कि आप मूर्ख हैं
थर्ड डिग्री के इंसान है, अगर आपने कहने के बाद भी, माइक लेके कहने के बाद भी अगर आपने मेरी एडवाइस नहीं फॉलो की, क्योंकि मैंने क्या कहा है बार बार, सिर्फ एक ही किताब कही है, कौन सी? डीसी तायल। डीसी तायल की किताब में दिया हुआ है, दिया हुआ है। न्यूट्रिनो भी बहुत डिटेल में दिया हुआ है। तो जो मुझे न्यूट्रिनो में अगर डीसी तायल का किताब का कॉन्टेंट लिख देगा, मैं 15 में 10 नंबर दूंगा। मैं तो बिना किसी किताब के भी पूरा कॉन्टेंट बना सकता हूं, मुझे क्या लिखना है। लेकिन किताब अगर पढ़ी हुई है तो आप सारे एक्सपेरिमेंट करके 15 नंबर लिखना है, 2 पेज लिखना है। मैं आराम से एक्सपेरिमेंट कर करके आपको कि कैसे डिके हो रहा है, न्यूम्यू कब प्रोड्यूस हो रहा है, न्यूटॉक कब प्रोड्यूस हो रहा है, सबका डिके करके उनके मास में, जैसे मैंने न्यूई का मास फिक्स करता हूं मैं इलेक्ट्रॉन का बीटा डिके की थ्योरी से, ऐसे न्यूम्यू और न्यूटॉक के मास भी फिक्स किए जाते हैं। तो उसमें फर्दर इलस्ट्रेशन चाहिए। जो पूछ रहा है मास के बेसिस पे कैसे क्लासीफाई किया जाता है, तो बहुत ही आसान है। सबसे पहले न्यूई होगा, फिर उसके बाद न्यूम्यू होगा, फिर उसके बाद न्यूटॉक होगा। लेकिन होगा कैसे, ये फिजिक्स है। फिजिक्स ये है कि न्यूई कम क्यों है, न्यूम्यू कैसे कैसे उनके मास डिटरमिन हो रहे हैं, को लिखना है आपको, ये लिखना है। ठीक है जी, ये क्वेश्चन आप छाप सकते हैं, पूरा क्वेश्चन सही हो जाता है आराम से। बाकी क्वेश्चनों से सब में ज्यादा हो रहा था, बाकी क्वेश्चनों से ना आपको 7 में आ रहा था, ना आपको 8 में आ रहा था, यहाँ तो 35 नंबर तो आपको फिक्स आ रहा था। 20 नंबर की थ्योरी है और 15 नंबर की थ्योरी है, गुड। और इसमें भी अगर थोड़ा बहुत भी ढंग से पढ़े होते तो हार्मोनिक ऑसिलेटर लगना है इसमें, मेजर ऑसिलेटर, ऑसिलेटर सेल बोल रहा है। ऑसिलेटर में एनर्जी क्या होती है, हाफ एम ओमेगा स्क्वायर, हाफ के स्क्वायर ही होती है ना एनर्जी, हाफ एम ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर इज 1D में लेते तो क्या लिखते, एन प्लस हाफ एच क्रॉस ओमेगा। 3D में लिखेंगे तो एन प्लस 3/2 एच क्रॉस ओमेगा हो जाएगी। 3D लिख रहे हैं क्योंकि हाफ एम ओमेगा स्क्वायर आर स्क्वायर लिखना है जाके, वहाँ पर पोटेंशियल जो है हाफ एम ओमेगा स्क्वायर आर स्क्वायर है। यहाँ पर हाफ एम ओमेगा स्क्वायर आर स्क्वायर इज इक्वल टू एन प्लस 3/2, एन क्वांटम नंबर है, प्लस 3/2 एच क्रॉस ओमेगा, उसको इक्वेट कर लेंगे, बाकी डेटा वेटा की सब वैल्यू आ जाएगी सॉल्व करके। बुक में आप देख सकते हैं जाके सेल मॉडल का, जब हार्मोनिक ऑसिलेटर ट्रीटमेंट किया तो वैल्यू यही इसी, सिर्फ इसी मास्टर इक्वेशन को इक्वेट किया। पोटेंशियल एनर्जी हाफ एम ओमेगा हाफ के स्क्वायर होती है टोटल एनर्जी, टोटल एनर्जी तो निकालते ना शॉर्टेंजर इक्वेशन सॉल्व करके। ई जो काइनेटिक एनर्जी प्लस पोटेंशियल एनर्जी होती है हार्मोनिक ऑसिलेटर में, क्या होती है एनर्जी, हाफ के स्क्वायर होती है, हाफ एम ओमेगा स्क्वायर के, इसका मतलब के आर स्क्वायर, हाफ एम ओमेगा स्क्वायर आर स्क्वायर एच कितना, एन प्लस 3/2 एच क्रॉस ओमेगा। उसी तरीके से हम पुट का निकालते थे, उसी को इक्वेट करना है, उसी को क्वांटम नंबर लिखनी है और ये वैल्यू आ जानी है आपकी। मैं इसमें इतना भी लिख देता तो 5 नंबर दे देता, इतना भी अगर मैं लिख देता तो 5 नंबर तो मुझे मिल जाता, कम से कम 5 यहाँ मिल जाता, 20 में से 13 नंबर वहाँ मिल जाता मुझे, और आखिरी वाले में 10 आ जाता, हो गया मेरा काम। मैं तो इस वाले को भी पूरा छापता, क्योंकि ये भी आप लास्ट ईयर की ट्यूटोरियल मेरी टेस्ट सीरीज देखेंगे 2019 की, तो ये क्वेश्चन दिए एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन दिया हुआ है, क्योंकि एग्जाम का क्वेश्चन है, जिस क्वेश्चन इज ऑफ द एग्जाम। और मुझे कॉन्सेप्चुअली समझाना होता है, मैंने समझा दिया था कि सेल मॉडल के लिए क्या करना होता है, कैसे एल आया है, कैसे एस आया है, कैसे एल एस कपलिंग डाली है वहाँ पर, और एनर्जी कितनी है अल्फा एल डॉट एस, लास्ट टाइम भी एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम था। ठीक है जी, ये लीजिए 5D। व्हाट आर द प्रॉपर्टीज ऑफ पार्टिकल मेड अप ऑफ द फॉलोइंग क्वार्क्स, यू डी बार से क्या बनेगा, यू बार डी से क्या बनेगा, डी डी एस से क्या बनेगा, यू एस एस से क्या बनेगा, बताओ। ये तो पहचान होने चाहिए दोनों, यू डी बार और यू बार डी को क्या, ये तो पार्टिकल है और ये एंटी पार्टिकल है, स्ट्रेंथ तो है नहीं, ये दोनों में से कोई स्ट्रेंथ नहीं है, इसका मतलब क्या है, मेसॉन है। पहली बात तो ये क्या है, ये मेसॉन है, कौन सा मेसॉन नहीं है इसमें, के मेसॉन तो हो नहीं सकता, पाई और ईटा ही है, सिर्फ पाई और ईटा ही है। यू डी बार, यू मतलब 2/3 और ये 2/3 और 1/3 प्लस ई है, चार्ज प्लस ई है, ठीक है, पाई प्लस होगा, ये क्या होगा जी, पाई माइनस, अपने आप लिख दिया जी। डी डी एस स्ट्रेंज है, डी डी एस है, स्ट्रेंजनेस नंबर -1 है, स्ट्रेंजनेस नंबर -1, तो कौन सा हो सकता है स्ट्रेंजनेस नंबर -1 में, सिग्मा हो सकता है। अब पहले चार्ज देखते हैं, इसका चार्ज क्या, चार्ज क्या, डी डी, डी डी मतलब -1/3 और ये -1/3 करेक्ट, माइनस ही है करेक्ट, मेरे पास क्या चॉइस है, लैम्डा 0 तो हो नहीं सकता, 0 चार्ज है, 0 चार्ज है, सिर्फ क्या हो सकता है ये
सिग्मा ही हो सकता है, सिग्मा माइनस, क्या सिग्मा माइनस, क्या जी सिग्मा माइनस। अब वो क्या है यू, यस यस, यस की वैल्यू माइनस टू, मतलब जाइए जाइए, अब जाई माइनस है या जाई प्लस है, वो चार्ज से डिटरमिन करते हैं। तो चार्ज ये कितना, जीरो चार्ज है, जाई जीरो है, क्या आइडेंटिफाई कर दिया जी, चारों के चारों ढाई नंबर हो गए, ढाई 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 चार, चलिए दे देते हैं आपको दो दो नंबर, करेक्ट फिनिश्ड। व्हाट आर चेन रिएक्शंस, बताई हुई है, व्हाट आर चेन रिएक्शंस, व्हाट डू मीन बाय क्रिटिकल साइज ऑफ कोर इन विच द चेन रिएक्शन टेक्स प्लेस, लास्ट में लिखा हुआ ईटा फोर फार्मूला, फोर फैक्टर फार्मूला बनाया ना आपको कोर के लिए सर, सर उसमें जाके न्यूक्लियर रिएक्टर में दिया ना लास्ट क्लास में, यह भी बताया हुआ है आपको मैंने, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, बुक से सब एक्सपेंसिएट कर सकते हो मैंने सारा डायग्राम नाट नाट बता दिया आपको। 5E 5D करेक्ट, रो जीरो एंड के जीरो मेसन्स बोथ डिके मोस्टली टू पाई प्लस एंड पाई माइनस, ये आपको अगर पार्टिकल फिजिक्स ढंग से पढ़ा होगा तभी आप कर पाएंगे, जैसे आपको न्यू ई और न्यू म्यू वगैरह में भी करना था, न्यू ई और न्यू म्यू, न्यू ई कब क्रिएट होता था बीटा डीके में, न्यू म्यू कब क्रिएट होता है वो भी डीके में कहीं ना कहीं क्रिएट होता होगा आपको, म्यू मेसॉन्स जब डीके हो रहे होंगे तो आपका न्यू ई बनता होगा। तो इसी तरीके से आप ये सब देखेंगे, जब के जीरो डीके होगा, पाई प्लस और पाई माइनस में के जीरो डीके डीके होता है, रो जीरो एक, ये भी एक पार्टिकल है, कैसा पार्टिकल, रेजोनेंट पार्टिकल है। एक्सप्लेन व्हाई देयर मीन लाइफ ऑफ रो जीरो इज शॉर्टर देन दिस, देखो भैया बता सकते हो, रो जीरो एंड के जीरो डीके मोस्टली टू पाई प्लस एंड पाई माइनस, रो जीरो कहीं सुना है टेबल में, कहीं रो जीरो कहीं टेबल में सुना है, और टेबल कैसे पार्टिकल की है, वो पार्टिकल जिसका लाइफ टाइम थोड़ा बड़ा है, सबस्टेंशियल है, जो आदमी एक आध दिन में मर जाता है उसका कोई नहीं याद रखता है, ठीक है जी, जो आदमी 50 साल 100 साल ऐसे जिएगा 70 साल तो उसका कुछ कंट्रीब्यूशन होगा, तुरंत ही कोई मर गया तो उसका कोई कंट्रीब्यूशन है नहीं, तो टेबल में किसको याद किया है, जिनका लाइफ टाइम सबस्टेंशियल है, करेक्ट, इसका मतलब रो जीरो नहीं है टेबल में, इसका मतलब उसका नहीं है, इसका मतलब क्या है, वो रेजोनेंट पार्टिकल है, रेजोनेंट पार्टिकल कौन से होते हैं, कहा ना कहीं ना कहीं रेजोनेंट पार्टिकल कौन होता है जी, सबसे कम समय किस इंटरेक्शन का होता है, वीक इंटरेक्शन सबसे कम समय होता है, भाई साहब कुछ कुछ ना कुछ तो होगा ही, कुछ ना कुछ लॉजिक दिया है ना क्लास में, वीक इंटरेक्शन वो होता है, 5 साल में अगर एक बार गांव जाओगे तो आपका इंटरेक्शन गांव के लोगों के साथ कैसा है, वीक है, कोई याद रखेगा आपको, 1 साल में भी जाओगे कोई याद रखेगा, रोज जाते हो, रोज हर जगह दिखाई देते हो, मैं यहाँ रोज आता हूँ, मुझे ऊपर नीचे सब पहचानते हैं, अगर मैं 5 बार राजेंद्र नगर में नहीं जाता हूँ, राजेंद्र नगर में भी मेरा सेंटर है, वहां नहीं जाता हूँ, कितने लोग मुझे जानते हैं, किसी जमाने में बहुत स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन हुआ करता था, रोज रोज बैठता था, अगल बगल वाले सब नमस्ते करते थे मुझे, थोड़े दिन बाद मुझे सब भूल जाएंगे, क्यों, वीक इंटरेक्शन में जाता ही नहीं हूं जी, समझ रहे हैं जी, रोज आता हूं, फ्रीक्वेंसी ज्यादा है मेरी, टाइम पीरियड तो वीक इंटरेक्शन का टाइम पीरियड बहुत ज्यादा होता है, वीक इंटरेक्शन का जो लाइफ टाइम होता है बहुत ज्यादा होता है, वीक इंटरेक्शन का, समझ रहे हैं, ज्यादा लाइफ टाइम तो इसका ऑब्जर्व भी नहीं कर पाएंगे, यही प्रॉब्लम थी कि हम डिटेक्ट नहीं कर पा रहे थे न्यूट्रिनो को, क्योंकि दैट वाज दैट इज अ पार्टिकल व्हिच टेक्स पार्ट इन वीक इंटरेक्शन, पूछा ही हुआ है वो, स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन इज द फास्टेस्ट, बम गिरा दें क्या टाइम लगता है, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में बम गिराओगे पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी, करेक्ट, स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन कितना स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन होगा, पूरी तबाही मच जाएगी तुरंत ही, एक बस बम गिराना ही तो है, गुड, थप्पड़ मार दूं तुरंत ही इंस्टेंटेनियसली, रिएक्शन सही हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी, स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन, बाकी धीरे धीरे रोज गाली देते रहो क्या फर्क पड़ता है, कोई फर्क पड़ता है नहीं, फर्क पड़ता है ऐसे कह के हो जाते हैं, वीक इंटरेक्शन है जी, कुछ कर दो तुरंत ही एक्शन, सट गोली मार दो जी, एक शूट कर दो, हो गया ना इंटरेक्शन, जिंदगी भर के लोग याद रखते रहेंगे क्या कर दिया जी, कितना टाइम लगा, इंस्टेंटेनियसली गुस्सा आया, गोली मारी, जिंदगी भर जेल काटो, पूरे खानदान ही बुरा, बताओ गोली चला दी, कितना आसान है गोली चलाना, गुस्सा आ गया जी, अरे बंदूक बंदूक का गन है इसलिए लोग गन का लाइसेंस भी नहीं देते हैं आईएएस ऑफिसर, इसलिए क्या गुस्सा आ गया जी, झट से मार दो, खत्म हो गई आपकी जिंदगी, खत्म हो गई आपकी जिंदगी, तो तबाह हो गई गोली मारने से, समझ रहे, एक तो मर ही गया, आपकी जिंदगी
पिस पिस के मरोगे जिंदगी भर, जिंदगी का करियर खत्म हो गया तुम्हारा, समझ में आ गया? लेकिन इंटरेक्शन कैसा था? इंस्टेंटेनियसली, उस इंस्टेंट में आप पागल हो गए थे। ऐसे आदमी को मैं कोई कंपटीशन पास नहीं करने दूंगा जो इंस्टेंटेनियसली डिसीजन ले ले फालतू के। इसलिए जबरदस्त धैर्य की जरूरत होती है। गुड, तो इंटरेक्शन लेकिन कैसा हो गया? स्ट्रांग, जिंदगी खराब कर दीजिए अपने आप में, एक मोमेंट का डिसीजन जिंदगी खराब। स्ट्रांग इंटरेक्शन हमेशा शॉर्टेस्ट टाइम का होता है, 10^-23 सेकेंड से कम के इंटरेक्शन होते हैं, करेक्ट? तो रो जीरो क्या है? रेजोनेंट पार्टिकल है, रेजोनेंट पार्टिकल, रेजोनेंट स्टेट है, वो कहीं बन रही है। गुड, डेल्टा ई डेल्टा टी इज एक्सक्रॉस बाई टू। और स्ट्रांग इंटरेक्शन हाई एनर्जी में होता है हमेशा, तो जितना कम डेल्टा टी होगा उतना डेल्टा ई ज़्यादा होगा। तो रेजोनेंट स्टेट है, हाई एनर्जी की स्टेट है, इसलिए रो जीरो डिके होंगे इन्हीं से। इन्हीं की डिके की वजह से मैं उसका डेल्टा टी निकाल सकता हूँ, डेल्टा टी या डेल्टा एम कुछ भी निकाल सकते हैं। जब पार्टिकल में डिके होगा तो उससे हम रेंज एस्टीमेट कर सकते हैं, रेंज यही किया था ना रेंज युकावा ने, युकावा ने कैसे रेंज एस्टीमेट की थी? डेल्टा ई डेल्टा टी इज ग्रेटर देन एच क्रॉस बाई टू। और डेल्टा टी क्या लगाया था? कब तक इंटरेक्शन, जब एक्सचेंज पार्टिकल जा रहा था आर बाई सी, आर बाई सी। तो रेंज ऑफ इंटरेक्शन अगर मुझे मालूम है कि भाई मिसान कहाँ तक फैल के जा रहे हैं, सो डेल्टा ई डिके हुआ, तो रो जीरो डिके हुआ हमारा किसी पार्टिकल में, तो हाई एनर्जी है, तो ये आपको आर्ग्यूमेंट करना है सारा। क्या क्वेश्चन है जी? तो रो जीरो सेकंड, इससे क्लियर है कि रो जीरो क्या है? मेरा रेजोनेंट पार्टिकल है, हाई एनर्जी स्टेट होगी, इससे एनर्जी आप डिफाइन कर लेंगे कंपेयर टू मीन लाइफ ऑफ के जीरो 10^-10 सेकंड से। के जीरो हमारा पाई प्लस इनमें डिके होगा, के जीरो जो है मेसॉन्स है, मेसॉन्स है, कैसे इंटरेक्ट करेगा? वीक इंटरेक्शन में जाएगा, वीक इंटरेक्शन का टाइम 10^-10 सेकंड्स ही है। गुड, तो वही उसको आपको आर्ग्यूमेंट करना, एक्सप्लेन वाई द मीन लाइफ टाइम ऑफ रो जीरो इज शॉर्टर, बिकॉज रो जीरो इज प्रोड्यूस इन द स्ट्रॉन्ग रेजोनेंट एब्जॉर्प्शन। रेजोनेंट एब्जॉर्प्शन जब होता है तो रो जीरो प्रोड्यूस होता है, किताब में लिखा हुआ है, ये सब भी लिखा हुआ है, आर्ग्यूमेंट कर सकते हो। आपको सी भी हो गया। Using the expression for the internal energy, U is 3N, H cross omega upon E raised to power H cross omega by KT minus 1, so that Einstein is specific, it is given by this. क्या जी कर सकते हैं कि नहीं? आप तो कर सकते, नहीं कर सकते? पेपर वन करके कौन बैठा है? आप करके बैठे हैं, और कौन पेपर वन करके बैठा है? आप भी करके बैठे हैं, आप तो हाथ भी उठाने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं, समझ रहे हैं जी? मैं तो जानता हूँ आप करके बैठे हैं, आप नहीं भी कहेंगे तब भी मैं जानता हूँ कि आप करके बैठे हैं, और नहीं बैठे हैं तो बच गया जी। सी इज थ्री आर, थ्री एन दिया हुआ है, क्या किया हुआ है? थ्री एन, थ्री डिग्री का फ्रीडम है, एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं 1 ग्राम मोल में, और एवरेज एनर्जी कितनी है? एच न्यू अपॉन ई रेज़ टू पावर एच न्यू बाई के टी माइनस वन, प्लैंक ऑसिलेटर की एवरेज एनर्जी है। सी क्या होता है? ड्यू बाई डी टी होता है, ड्यू बाई डी टी भी डिफ्रेंशिएट कर देंगे, आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? यही आ जाएगा, थ्री आर थीटा ई बाई टी होल स्क्वायर, ई रेस्ट पावर थीटा ई बाई टी अपॉन ई रेस्ट पावर थीटा ई बाई टी माइनस वन होल स्क्वायर, या थीटा ई है एच क्रॉस ओमेगा बाई के बी को। यही डेरिवेशन कराया है हर जगह, यही कराया। ऑल्सो सो दैट आइंस्टीन स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी गिवन इन प्रोपोर्शनल टू ई रेस्ट पावर माइनस, एट वेरी लो टेम्परेचर में क्या हो जाएगा? वेरी लो टेम्परेचर में क्या हो जाएगा बताओ? आपको वन को नेगलेक्ट कर देंगे, वेरी लो टेम्परेचर्स में ये टर्म आपका बड़ा होगा, बड़ा हो जाएगा कि नहीं? वेरी टेम्परेचर तो वन को नेगलेक्ट कर देंगे, वन होल स्क्वायर हो गया, ऊपर से ऊपर कट गया, अनदर क्रॉस हो गया, भाई कटी होगी कि नहीं जी? कराया हुआ है जी, डिवाइस थ्योरी में, आइंस्टीन थ्योरी में। गुड, बी पार्ट हो गया जी। ए पार्ट, एक्सरे वेवलेंथ अंडरगोज ए फर्स्ट ऑर्डर ब्रैग रिफ्लेक्शन, ब्रैग एंगल ऑफ 30 डिग्रीज, फर्स्ट ऑर्डर रिफ्लेक्शन 2d sin थीटा इजिकल टू एन लैमडा, 1 लैमडा हो गया जी आपको, पहले आ गया आपको थीटा दिया हुआ है। ये एक्सरे आप वेवलेंथ 97 nm अंडरगोज थर्ड ऑर्डर रिफ्लेक्शन द ब्रैग एंगल ऑफ दिस, तो उसमें भी आ गया आपको, टू बीम्स आर रिफ्लेक्टेड फ्रॉम द सेम सेट ऑफ प्लेन्स, कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ लैमडा 1, डिवाइड करके निकल आएगा कि नहीं आ जाएगा? 2d sin थीटा इजिकल टू एन लैमडा, सेम प्लेन से हो रहा है आपको, डी सेम है दोनों के लिए, लैम्डा 1 बाई लैम्डा 2 आपको
थीटा वन साइन थीटा वन अपॉन साइन थीटा टू, यही यही प्रिंसिपल है जो आप ब्रैक्स डिफ्रैक्शन लॉ में यूज करते हैं। ठीक है जी, कुछ किया होगा, कुछ पढ़ा होगा तो कुछ चर्चा करने की स्थिति में है, नहीं तो कुछ भी बोल दूं क्या फर्क पड़ता है, मुझे तो कह के चला ही जाना है। कभी किसी को देखा है कोई क्लास में क्वेश्चन पूछता है? नहीं पूछता है, क्या फर्क पड़ता है, कैमरे के सामने बोल रहा हूँ। कोई कुछ पूछेगा तो तब, जब कुछ पहले से किया हुआ होगा। ठीक है जी, सो खत्म हो गया, पूरा पेपर करके दिखा दिया जी आपको, अगली बार टेस्ट सीरीज में लगा देंगे। मैं इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं कराता हूँ, क्यों नहीं कराता हूँ, क्योंकि ओपन एंडेड सिलेबस है, उल्टा लटक जाओ तब भी वो क्वेश्चन उस तरीके के जो आते हैं ना, फेट वेट इतना पढ़ना पड़ेगा जितनी बाकी जितने पूरी फिजिक्स खत्म हो जाती है। ठीक है जी, तो जो IIT के टॉपर होते थे ना, जो सेकेंड रैंक वगैरह लाए थे IIT में, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में BTech किया इन्होंने, वो भी इलेक्ट्रॉनिक्स का पोर्शन टिपिकली छोड़कर जाते रहे, क्योंकि फिजिक्स में बिना एक्सप्लेनेशन के कोई चीज़ नहीं होती, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स का अकेले सिलेबस इतना है जितना मेरे 3 सब्जेक्ट में पढ़ा के चला जाता हूँ जी। ठीक है जी, तो अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो स्वयं से पढ़ सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स, अदरवाइज मेरा पेपर तो आंसर हो गया। हो गया कि नहीं हो गया जी? पूरा पेपर आंसर हो गया, सेक्शन क्वेश्चन 6 पूरा हो गया ना न्यूक्लियर फिजिक्स। अगर आपको H+ω का प्रॉब्लम नहीं आता तो आपने इसका मतलब न्यूक्लियर फिजिक्स भी नहीं करा है, आप बताइए ना मुझे। अगर आप उसको, आपको ये पार्ट नहीं कर पा रहे, अगर आप इसका ये बी पार्ट नहीं कर पा रहे, ये तो न्यूक्लियर फिजिक्स है ना कि इलेक्ट्रॉनिक्स है, ये न्यूक्लियर फिजिक्स है। आप ये नहीं पा इसका, आपने न्यूक्लियर फिजिक्स में जो फिल इन द ब्लैंक्स था, मैंने जितना नोट्स में कराया उसे तो मैंने पेपर आंसर कर दिया। अब जो पार्ट आप नहीं कर पा रहे, इसका मतलब है वो कोर्स तो आपने पढ़ा है ना, कुछ तो फिल इन द ब्लैंक्स करना है आपको किताब से। तो अगर आप फिल इन द ब्लैंक्स नहीं कर पा रहे, इसका आपने खुद से तो कुछ किया ही नहीं है। आप ये सोचते हैं कि 15-20 दिन के अंदर तो सर ने पढ़ा दिया, उसी में सारा पेपर आंसर कर रहा हूं। भाई साहब कैमरे के सामने कह रहा हूं, कभी नहीं होगा ऐसा। इस देश का ये सबसे बड़ा एग्जाम है और सिलेबस मास्टर्स लेवल का, डीप इनसाइड जाना होता है। मैंने जो जो एक किताब बताई है कि आपको मॉलिक्यूलर फिजिक्स के लिए बैनवेल पढ़ना ही पढ़ना है, कंपलसरी रीड है बैनवेल, करेक्ट। न्यूक्लियर फिजिक्स के लिए DC तायल मस्ट रीड है, सिर्फ DC तायल, कोई SB पटेल बघेल पटेल से काम नहीं चलेगा, सिर्फ DC तायल में जो जो टॉपिक सिलेबस में है उनको पूरा पढ़ना है। पार्टिकल फिजिक्स कोर्स में है तो उसका पार्टिकल फिजिक्स में पूरा पढ़ना है क्या चैप्टर में लिखा हुआ है। सेल मॉडल है कोर्स में तो सेल मॉडल पढ़ना है, जाके सेल मॉडल में उसने क्या क्या लिखा हुआ है, हमने समझाया है आपको, ओवरव्यू दे दिया है पूरी चीजें। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन आंसर हो जाते हैं, क्योंकि मैंने किस लेवल पर इंटरवीन किया, सिर्फ समझदारी के लेवल पर इंटरवीन किया, समझाया है कि मॉडल कैसे बनाया गया है, करेक्ट। A to Z समझाने की कोशिश की है, कैसे मैंने क्वांटम मैकेनिकली सॉल्व किया, SI = EPSI फॉर ए सिंगल, व्हाई इट इज कॉल्ड सिंगल पार्टिकल सेल मॉडल, एक पार्टिकल की एक न्यूक्लियन को मैंने पोटेंशियल फील्ड में, न्यूक्लियर के पोटेंशियल फील्ड में सॉल्व किया है। न्यूक्लियस का पोटेंशियल फील्ड मुझे सिर्फ करेक्टरिस्टिक्स मालूम है 6 कि क्या है, उस चार्ज इंडिपेंडेंट है, सेचुरेशन है, मुझे उसका एग्जैक्ट नेचर आज की डेट तक मालूम नहीं है। तो मैं उसको कुछ एज्यूम करता हूं कि या तो स्क्वायर वेल है, या वो युकावा है, या वो हार्मोनिक ऑसिलेटर है। तो सॉल्व करोगे तो आपकी उसी तरीके से R θ φ में सॉल्व करोगे जाके, तो R के रेस्पेक्ट में जो मोशन होगी N क्वांटम नंबर देगा, थीटा के रेस्पेक्ट में जो मोशन होगी OL क्वांटम नंबर देगा, और जो फाई के रेस्पेक्ट में मोशन होगी OL का ओरिएंटेशन देगा। तो L हो गया, सॉल्व हो गया, L आ गया। हर इलेक्ट्रॉन के पास स्पिन है, तो स्पिन ऑर्बिट इंटरेक्शन होता है, ये स्पिन ऑर्बिट इंटरेक्शन एटॉमिक स्पिन ऑर्बिट इंटरेक्शन से डिफरेंट है, 20 टाइम्स मोर स्ट्रॉन्गर है। और फार्मूला क्या होगा, L/L·S, और इन्वर्टेड होता है, यहाँ पर इन्वर्टेड होता है, क्योंकि प्रोटॉन के पोटेंशियल की वजह से होता है, वहाँ पर पोटेंशियल इलेक्ट्रॉन का था, यहाँ पर इन्वर्टेड होता है। तो वहाँ हायर J हायर एनर्जी था, यहाँ हायर I लोअर एनर्जी हो जाएगा, उल्टा, दैट इज व्हाट इज द इन्वर्टेड LS कपलिंग टेक्स प्लेस इन सेल मॉडल। मॉडल समझा दिया जी, स्पर्ट सिप पग डिसापिक, क्या किया जी, स्पर्ट सिप पग डिसापिक, पूरा अफबाऊ लगा दिया, 1S पहली बार जो ऐसा आया, 1S दूसरी बार जो ऐसा आएगा 2S हो जाएगा, फिर अरेंज कर दिया उसमें भर के, और उसमें I की वैल्यू लिख दी, I क्या थी, L+S से L-S, दो में स्प्लिट हो गया, स्पिन ऑर्बिट कपलिंग हो गई, मारिया मायर को ला दिया और JSD जेंसन को ला दिया और मॉडल बना दिया, करेक्ट। यही किया ना जी, यही किया, क्या क्या प्रेडिक्ट कर दिया, पैरिटी प्रेडिक्ट कर दी, एंगुलर मोमेंटम प्रेडिक्ट कर दिया, और मैग्नेटिक मोमेंट प्रेडिक्ट कर दिया, और बाकी सब गलत प्रेडिक्ट कर दिया जी, यही किया जी, हमने तो बता दिया जो बताना था। ठीक है जी, पेपर भी पूरा सॉल्व हो गया,
अब कुछ पूछ रहा है तो पूछो, कुछ कहना हो तो कहो जी, बताओ जी कैसा लगा जी, हाउ डिड यू फील द कोर्स? गुड, टेल मी द, टेल हियर टेल बिफोर द कैमरा, हाउ इज द कोर्स? दिस इज द लास्ट क्लास, लास्ट क्लास फ्रॉम 6th डिसंबर ऑनवर्ड्स आई हैव स्टार्टेड विद पेपर 2 एंड आई हैव कंप्लीटेड पेपर 2 यस्टरडे 6th, इनफैक्ट 7th को तो मैंने ऐसे जनरल लास्ट क्लास लगाई, 7th को ना, 7th को कल मैंने एक घंटे की क्लास लगाई, यही कपड़ा पहन के लगाई ना मैंने, 7th फरवरी लिखा हुआ है, 7-2 कल मैं रात को देख रहा था, मैं रोज रात को देखता हूँ जो क्लास ली जाती है ना उसको, मैं रोज घर में देखता हूँ क्या रह गया क्या छूट गया, 07022022 लिखा उसमें मैंने, और उसमें एक घंटे की मैंने लंडन इक्वेशन समझाई, लंडन इक्वेशन की कैसे क्लासिकली होती है, उसके बाद फिर पुराना वाला लगा दिया क्लास को, गुड, सुपर कंडक्टिविटी खत्म करा दी, 4 क्लास लेता हूँ उसमें, चारों क्लास, कल की 2 क्लास थी वो, 3 घंटे की क्लास लगी हुई, 3 आवर्स की क्लास लगी हुई, करेक्ट, टेल हाउ वाज द क्लास, हाउ डिड यू फाइंड द क्लास, बिफोर द कैमरा, यू कम केम फ्रॉम तमिलनाडु, राइट, यू केम फ्रॉम तमिलनाडु, दैट इज व्हाई आई एम आस्किंग यू टू टॉक, टॉक इन इंग्लिश, हाउ वाज द क्लास? Actually, I came from Tamil Nadu. There was no course of physics over there, so I came here. So I completed the course in 2 months. It was very helpful for me to learn physics. Are you feeling confident? Yes, sir. Tell something about your confidence level. They provide tutorials over here, so which is helping for me to solve the previous questions. So it's also helping me to solve the current paper. So it was very helpful for me. Okay, thank you. Thank you. And I am always available. If you have got any doubt, and if anybody has got also doubt, they can also come. Every day I will come. Because these days, for last 1 month almost, institute has been closed. They have closed, even private offices have been closed. So we have been coming off and on. Now, I am coming regularly. So if anyone has got any question, please do come and ask. Okay, thank you. Bataiye ji, aapka khatam hua kya? आपका खत्म नहीं हुआ, से पेपर 2 किसका खत्म हुआ जी, आपका तो सब कुछ खत्म हो गया जी, खत्म हो गया ना, तो आप भी बताओ आपको कैसा लगा जी, बहुत घटिया लगा जी, बताओ। मैंने एक्चुअली में पेपर पूरा सॉल्व कर लिया है, पहले जिस दिन आया था पेपर सॉल्व किया था मैंने, तो वो तो सारा कंप्लीट हो गया, 8 क्वेश्चन मतलब एक साथ हुआ, बाकी मैंने 7 कर लिए थे, पेपर 2 मैंने आज भी डिस्कशन किया तो पूरा लगा कि ठीक है हो जाएगा जितना पढ़ा है, उससे डीएनएफ तो मुझे लग नहीं रहा है, कॉन्फिडेंस लेवल ठीक, कुछ कुछ कॉन्फिडेंस बस कर सकते हो कि नहीं, पूरा कोर्स मैनेज कर सकते हो, अगली बार नाम देखना चाहिए तुम्हारा मुझे एग्जाम में, ठीक है, ऑल द बेस्ट, और कोई कह सकता कहना चाहता है जी, आप भी कुछ कहना चाहते हो, हिम्मत रख के बताओ कैमरे के सामने, आप बताओ क्या क्या, आप बताओ दिल्ली यूनिवर्सिटी से बीएससी करके आए हो, ये भी बोलो जी, दिल्ली यूनिवर्सिटी के लड़कों के लिए बच्चों के लिए बहुत अच्छा है फिजिक्स, ये भी बोलो कैमरे के सामने बोलो। तो फिर जब मैंने सर का कोर्स फॉलो किया और फिर उसके बाद ट्यूटोरियल शीट्स और असाइनमेंट के क्वेश्चंस करे और फिर पेपर भी देखा, जैसे पेपर 1 मैं पूरा कर चुकी हूँ और उसके बाद पेपर 2 कर रही हूँ, तो सर के जितना सर कराता है उसके बाद मैं अपना एक्स्ट्रा एफर्ट जो जितना देती थी, सिर्फ जो सर, मतलब सर जो सिलेबस उसको उतना कन्फाइन कर देता है जिससे बहुत हेल्प होती है, और ट्यूटोरियल शीट्स के जब क्वेश्चन आता है तो बहुत कॉन्फिडेंट फील होता है कि हाँ कर सकते हैं हम, तो बस इतना ही काफी है, अगर खराब लगा हो तो बता दो, क्लास भी बहुत खराब थी सर, बहुत डांटने क्लास, बताओ जी, ये नहीं कि मैं खड़े होकर बोल रहा हूँ, कहने के लिए तो डर के बारे कुछ भी बोले दे रहे हो, देखो भैया बोल रहा हूँ सामने भी, डरा के तो नहीं बोल रहा हूँ किसी को, ऐसे ऐसे लास्ट क्लास है इसलिए इंटरेक्टिव करके रखा हूँ, और ये बताओ आने की स्वतंत्रता है आपके पास, अगर आप नहीं आओगे तो आपकी प्रॉब्लम, मेरी प्रॉब्लम नहीं, मैं रोज बैठा रहता हूँ यहाँ पर, ठीक है जी, रोज, और जो क्वेश्चन पूछते हैं आगे उनको उनको वेलकम भी करता हूँ, वैसे देखने से बहुत टेढ़ा हूँ, ये भी बोल रहा हूँ, ये जरूर बोलो बोलो इसको, अगर तुमको ऐसा लगता है तो, हाँ ठीक है ये बोलो, एकदम बहुत जरूरी, क्योंकि लोग डरते हैं, ठीक है जाओ, और किसी को कुछ बोलना है, आपको भी कुछ बोलना है, नहीं आप भी कुछ बोल सकते हो, कुछ बोलो अगर डर डर ना लग रहा हो तो, ये बताओ कि मुझे डर नहीं लग रहा बिल्कुल भी, बोलो इस बात को, डर बिल्कुल नहीं है, मेरा नाम कन्या त्रिपाठी,
जाते हैं तो वहाँ पर से बिलोंग करती हूँ और मेरे पार्टनर में कहीं से भी पूरी पढ़ ली है उनको कॉन्फिडेंस है मैं पेपर सॉल्व कर लूँगी और जितना सर पढ़ाया है उतना मैं पढ़ती हूँ और उसका मतलब कि एफर्ट भी देती हूँ कि अगला जब सर बताते हैं कि हाँ ये करना है वो मैं करती हूँ और सर से बिल्कुल डर नहीं लगता और सर हमेशा मतलब सर बस देखने में जैसे दिखते हमेशा है ठीक है ओके नहीं बहुत बहुत बच्चे डरते भी हैं इसलिए मैं आखिरी में भय भी निकाल देता हूं कि आपको कभी भी जब भी किसी मदद की ज़रूरत हो तो मैं रोज़ बैठता हूं एवरी डे मेरा रेगुलर काम है 2 से 4 मेरी क्लास होती है उसके बाद हो सकता है अभी 4 से 6 भी हो जाएगी 2 to 4, 4 to 6 उससे पहले टिपिकली आप कोई भी आ सकते हो मोस्ट ऑफ यू आर वेलकम करेक्ट वी आर गोइंग टू स्टार्ट न्यू क्लासेस फ्रॉम 10th तब हम क्योंकि पेपर 1 यहाँ डिस्कस नहीं कर सकते जिन्होंने क्लास की है इनफैक्ट देर इज़ नो फाइट इन सेलेक्टिंग इवन 5 क्वेश्चन आई ऑलवेज से मैं सिर्फ एक ही बात बोलता हूँ यहाँ पर कोई विद्वान बनने के लिए तो फिजिक्स पढ़ नहीं रहा है इस क्लास का उद्देश्य क्या है ऑब्जेक्टिव क्या है क्लास का ऑब्जेक्टिव है कि आप सिविल सर्विस एग्जाम में 5 क्वेश्चन कैसे अच्छे से लिख सकते हो बस यही ऑब्जेक्टिव है 5 क्वेश्चन 8 में से अगर 5 क्वेश्चन 5 भी किसी के करेक्ट नहीं होते ये भी बताऊं आपको ये भी मत सोचा कि पूरे के पूरे 5 किसी के करेक्ट होते हैं रेयरली किसी के करेक्ट होते हैं लेकिन अगर आपके 4.5 क्वेश्चंस करेक्ट हो रहे हैं 16 पार्ट्स करेक्ट हो रहे हैं तो आपको बहुत अच्छा मार्क्स आएगा योर ऑल एफर्ट्स आर सक्सेसफुल मतलब 16 पार्ट्स आपके करेक्ट होने ही चाहिए अगर आप गणना में आ रहे हैं काउंटिंग में आ रहे हैं देन ओनली विल गेट 125 प्लस मार्क्स इन द एग्जाम थंब रूल इज दिस सो आउट ऑफ 19 क्वेश्चंस यू नीड टू मेक 16 क्वेश्चन 16 कैसे करेक्ट होंगे क्लास की मदद से समझ लो 12-13 हो गए 2-3 के लिए तो कुछ ना कुछ एफर्ट डालना ही पड़ेगा यार कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा आपको ये थोड़ा कि आपको सब कुछ घोल के ही मिला दिया जाएगा आपको तो आप जो टेक्स्ट बुक बताई जैसे न्यूक्लियर फिजिक्स इसी तरह करो मॉलिक्यूलर फिजिक्स में बैनवेल करो एटॉमिक फिजिक्स के लिए रेसनिक एंड आइसबर्ग और राजकुमार कर लो रेसनिक आइसबर्ग तो पूरे पेपर 1 के लिए बता दिए मैंने सॉरी पूरी पेपर 2 की बताई है आपको फुल बुक है बहुत अच्छी किताब है सिंगल बुक बता रहा हूँ एक कोई क्वांटम में अगर इसकी कोई बुक ले लो SC वर्मा ले लो जेटली ले लो सत्य पे कुछ भी ले लो एनी बुक ऑन क्वांटम मैकेनिक्स विल वर्क सिंगल बुक ऑन क्वांटम मैकेनिक्स एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर फिजिक्स बाई राजकुमार सप्लीमेंटेड बाई बैनवेल एंड इसी तरह और सॉलिड स्टेट फिजिक्स की पुरी एंड बब्बर बस 4 किताबें बताई पुरी एंड बब्बर DC तायल बैनवेल राजकुमार एंड क्वांटम मैकेनिक्स एंड रेसनिक एंड आइसबर्ग फॉर ऑल 6 बुक्स में आपका पेपर 2 कवर हो गया पूरा ऐसे ही पेपर 1 10th से हम शुरू करेंगे सो यू आर मोस्ट वेलकम बीच में मीन वाइल इफ यू वांट टू आस्क एनीथिंग यू आर मोस्ट वेलकम अब क्लास कब से शुरू करेंगे 10th से शुरू करेंगे 10th से 2:00 विद द पेपर 1 व्हाट वी विल डिस्कस और किसी को कुछ कहना है